अब मैं कौन उपाय करूं, अब मैं कौन उपाय करूं, जे विद मन को संसार चूके पौ निद पार परों, जन्म पाए कछ पलो न कीनो, ताते अदक डरों, मन बच क्रम हर गुण नहीं गाए, यह जी सोच तरों, गुरमत सुन कछ ज्ञान न उपजियो, पस ज्यों उदर भरों, कहो नानक प्रभ बिरद पछानो, तब हौ पतित तरों, गुरमत सुन कछ ज्ञान न उपजियो, पस ज्यों उदर हथ डोलन तेरा खो हो प्रभु, राखो हो प्रभु डोलन ते, राखो हो प्रभु नानक दे कर हथ। परम सम्मान योग जुग जुग अटल साहिब श्री गुरु ग्रंथ साहिब सचे पातशाह महाराज जी दी पावन पवित्र हजूरी अंदर अज संध्या तो सजे हुए एक गुरमत दीवान, जिस दी आप जी हाजरी भर रहे हो, ये सतगुरां जी दे साहबजादियां दी शहादत नूं समर्पित किए गए ने। उंज वैसे मैनू कई दिन हो गए ने, मैं लगातार बोली जा रहा, आप सुन भी रहे हो कि पहला काफी समा सुबह दोपहरे शाम दिल्ली, कल आनंदपुर साहब जी की धरती ते, और अज दा दिन वैसे मैं अपने शरीरक आराम लई रखिया सी, क्योंकि ये भी तां एक
ਇਹਦਾ ਵੀ ਤਾਂ ਧਰਮ ਹੈ ਟਿਕਣਾ ਨਾ ਥੋੜਾ ਬਹੁਤ। ਪਰ ਕੱਲ ਇੰਨੀ ਕੁ ਥਕਾਵਟ ਹੋ ਗਈ ਗਲੇ ਨੂੰ, ਅੱਜ ਸਵੇਰੇ ਮੈਂ ਮੰਜੀ ਸਾਹਿਬ ਕਥਾ ਕਰਨੀ ਸੀ, ਮੈਂ ਕਰ ਨਹੀਂ ਸਕਿਆ। ਪਰ ਆਪ ਸੰਗਤ ਲਈ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਸਾਨੀ ਸਾਹਿਬ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨਿਰੰਤਰ ਹੀ ਇਸ ਲਈ ਬਹੁਤ ਜ਼ੋਰ ਪਾਇਆ, ਆਪ ਜੀ ਸੰਗਤ ਦੀ ਸੇਵਾ ਲਈ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਵੋ। ਆਓ, ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਦਲਵੀਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਕਹਿ ਕੇ ਗਏ, ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਦੇ ਚਰਨਾਂ 'ਚ ਬੇਨਤੀ ਕਰੀਏ, ਸਤਿਗੁਰੂ ਸਾਡੀ ਸਿੱਖੀ ਨਿਭ ਜਾਏ। ਕੱਲ੍ਹ ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਸੀ ਮਾਤ ਗੁਜਰੀ ਜੀ ਨੇ, ਜਦੋਂ ਆਪਣੇ ਪਤੀ ਜੀ ਦੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਸੀਸ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕੀਤੇ। ਸਾਡਾ ਇਤਿਹਾਸ ਕਹਿੰਦਾ ਉਹਨਾਂ ਮੱਥਾ ਟੇਕ ਕੇ ਇਹੀ ਕਿਹਾ, ਸਤਿਗੁਰੂ ਆਪ ਜੀ ਦੀ ਨਿਭ ਜੇ ਗਈ, ਕਿਰਪਾ ਕਰਿਓ ਮੇਰੀ ਵੀ ਨਿਭ ਜਾਏ। ਕਿਉਂਕਿ ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਸਾਹ ਚੱਲਦੇ ਨੇ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਸ ਪੜਾਂ 'ਤੇ ਆ ਕੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਤਿਲਕ ਜਾਣਾ ਹੈ। ਆਪ ਜਿਤਨੇ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਆਪਾਂ ਤਕਰੀਬਨ ਘੰਟਾ ਸਵਾ ਘੰਟਾ ਸਿਫਤਾਂ ਕਰਾਂਗੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਕਿਆਂ ਦੇ ਦਿਨ ਅੱਗੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਣੇ ਨੇ। ਉਂਝ ਵੈਸੇ ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂਗਾ, ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਯਾਦ ਕਰੀਏ। ਕੱਲ ਦਾਸ ਨੇ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ, ਪਰ ਮੈਂ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਅਟੈਂਡ ਕਰਨਾ ਨਾ ਜੀ, ਇਸ ਨੂੰ ਮਹਿਸੂਸ ਨਾ ਕਰਿਓ ਮੈਂ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੇ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਮੈਂ ਬੋਲਣਾ। ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੇ ਅਤੇ ਬਰਸੀਆਂ ਦੇ ਨੇ ਬਸ, ਜਾਂ ਬਰਸੀਆਂ ਦੇ ਸਮਾਗਮ ਜਾਂ ਸ਼ਹੀਦਾਂ। ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੇ ਚਾਹੀਦਾ, ਮੈਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ, ਪਰ ਜਿਸ ਸਤਿਗੁਰੂ ਨੂੰ ਮੱਥਾ ਟੇਕ ਰਹੇ ਹੋ ਨਾ, ਸ਼ਹੀਦ ਇਸ ਬਾਣੀ ਦੀ ਬਰਕਤ ਨਾਲ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ। ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਮੈਂ ਅੱਜ ਤੀਕਰਾਂ ਨਹੀਂ ਕਿਤੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿਸੇ ਕਿਹਾ ਹੋਵੇ, ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ 'ਤੇ ਬੋਲਿਆ ਜੀ, ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਜਾਪ ਸਾਹਿਬ ਬਾਰੇ ਜ਼ਰੂਰ ਬੋਲੋ। ਨਹੀਂ ਗੁਰਮੁਖੋ, ਜੇ ਗੁਰਬਾਣੀ ਬਾਰੇ ਆਪਾਂ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲੈ ਕੇ ਅਭਿਆਸ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਯਾਦ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਇੱਕ ਦਿਨ ਕਿਹਾ, ਬਾਬਾ ਦੀਪ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦਾ ਹਰ ਕੋਈ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਪਰ ਗੁਰਮੁਖੋ ਚਾਰ ਸਰੂਪ ਗੁਰਮੁਖੀ 'ਚ ਲਿਖੇ, ਇੱਕ ਸਰੂਪ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਅਰਬੀ 'ਚ ਲਿਖਿਆ। ਯਾਦ ਰੱਖੋ, ਜਿਸ ਗੁਰਸਿੱਖ ਨੇ ਪੰਜ ਸਰੂਪ ਲਿਖੇ, ਆਪਣਾ ਰੋਜ਼ ਨੇਮ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਫਿਰ ਉਹ ਸਿਰ ਤਲੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਰੱਖ ਕੇ ਚੱਲੇਗਾ ਨਾ। ਕਿਉਂਕਿ ਇਸ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂਗਾ, ਮੈਂ ਇਤਿਹਾਸ ਜ਼ਰੂਰ ਸੁਣਾਵਾਂਗਾ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਸਬਜੈਕਟ ਮੈਨੂੰ ਭੇਜਿਆ ਹੈ, ਪਰ ਮੇਰੀ ਫਿਰ ਵੀ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਕਿ ਆਪਾਂ ਯਤਨ ਕਰੀਏ ਕਿ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਸ਼ਬਦ ਦੀ ਗਹਿਰਾਈ ਵਿੱਚ ਜ਼ਰੂਰ ਡੁੱਬੀਏ, ਕਿਉਂਕਿ ਵਾਤਾਵਰਨ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਬਣ ਚੁੱਕਾ ਹੈ। ਕਰੋ ਕਿਰਪਾ, ਆਪ ਜਿਤਨੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਉਪਸਥਿਤ ਹੋ, ਜਿਵੇਂ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੇ ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਦੱਸ ਵੀ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਜਿੱਥੇ ਥਾਂ ਮਿਲਦੀ ਆਪਾਂ ਬੈਠ ਜਾਈਏ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਤਿਹਾਸ ਦਾ ਆਪ ਜੀ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਸਬਜੈਕਟ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਮੈਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਤਿਹਾਸ ਵਿੱਚ ਹੀ ਰਹਿਣਾ ਪਏਗਾ। ਆਪ ਕਰੋ ਕਿਰਪਾ, ਸਤਿਗੁਰੂ ਦੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਫਤਿਹ ਸਵੀਕਾਰ ਕਰੋ। ਗੁਰਮੁਖੋ, ਫਤਿਹ ਬੁਲਾਉਣ 'ਚ ਕਦੀ ਗੁਰੇਜ਼ ਨਾ ਕਰਿਆ ਕਰੋ। ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਬਚਨ ਕਰਦੇ ਆ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਸਿੱਖ ਗੱਜ ਕੇ ਫਤਿਹ ਬੁਲਾਉਂਦਾ ਹੈ, ਉਸ ਵੱਲ ਮੇਰਾ ਮੁੱਖ ਅਤੇ ਮੇਰੀ ਨਜ਼ਰ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਫਤਿਹ ਕੀ ਹੈ? ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਗੁਰਮੁਖੀ ਦੇ ਅਰਥ ਕੀ ਨੇ? ਹਾਲਾਂ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਵੀ ਅੱਜ ਦਾ ਜਿਹੜੀ ਅੱਜ ਦੀ ਪੰਜਾਬੀ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾ ਘੱਟ ਵਰਤਿੰਦਾ, ਦਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਰਤਨੇ ਆ। ਕਈ ਵਾਰੀ ਸੱਜਣ ਕਈ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਦਾ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਪਰ ਉਸ ਸਮੇਂ ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਪੰਜਾਬੀ ਦੀ ਪੁਰਾਤਨ ਜਿਹੜੀ ਕਹਿ ਲਾਂ ਵੀ ਸ਼ਬਦਾਵਲੀ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾ ਸ਼ਬਦ ਨੂੰ ਵੀ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਥਾਂ ਦਿੱਤੀ ਗਈ। ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੀਆਂ 22 ਵਾਰਾਂ ਵਿੱਚ ਕਿਤੇ ਦੀ ਸ਼ਬਦ ਨਹੀਂ ਵਰਤਿਆ, ਕੀ ਸ਼ਬਦ ਵਰਤਿਆ ਹੈ। ਸ੍ਰੀ ਰਾਗ ਕੀ ਵਾਰ, ਮਾਂਝ ਕੀ ਵਾਰ, ਗੌੜੀ ਕੀ ਵਾਰ, ਅਸੀਂ ਗੁਟਕਿਆਂ 'ਚ ਆਸਾ ਦੀ ਵਾਰ ਲਿਖ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਪਰ ਉੱਥੇ ਵਾਰ ਸਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਸਲੋਕ ਵੀ ਮਹੱਲੇ ਪਹਿਲੇ ਕੇ ਦੇ ਨਹੀਂ, ਪਹਿਲੇ ਕੇ ਲਿਖੇ। ਬਸੰਤ ਕੀ ਵਾਰ,
राम कली की वार। इस बिनती ने सुनियो, ये मैं हर था कहना, इनू कोई ये ना सब के समझे फिरका प्रस्ती, ये साढ़े सिखा का संबोध की बोला है। ये ना नारा है ते ना ये जकारा है, ये नारा शब्द नहीं, क्योंकि ने गज के नारा बुलंद करो नहीं गुरमुखो, जयकारा वखर है। इनू अज दी शब्दावली संबोध की बोला कह लीए। संबोध की बोला दा अर्थ जिमें मुसलमान आपस विच मिलते ने वो सलाम कहिंदे आ, हिंदू वीर कही जय राम राधे श्याम ये लफ्ज वरते आ। असल च गुरु नानक साहब वेले जिहड़ा शब्द वरत्या जांदा सी वो मैं तां लै लिया, हाले मैं हर स्टेज ते तकरीबन ये गल करना। गुरु नानक साहब वेले फतेह तां है नहीं सी उदों, दरअसल जदों सिख सिख नूं मिलदा सी ना जी उदों सब कुछ जे निर्मल पंथ तैयार हो रहा है उदों शब्द वरदे सन सत करतार। सिख बैठे होने, सिख ने आना, उन्हें आके कहना भाई गुरसिखो सत करतार, अगलियां ने कहना भाई गुरसिखा सत करतार। फिर नौवें पातशाह जी तक सिख सिख दे पैरां च मत्था टेकदा सी। ये बड़ा मुश्किल जा हो जाना सुनना, क्योंकि आपां कहांगे देह दी पूजा, उहदा कारण है जिस धरती ते ये निर्मल पंथ का प्रगटावा हो रहा सी उत्थे। अज भी याद रखियो जात दे आधार ते, पैसे दे आधार ते, इलाके दे आधार ते सच्ची मुची बंदा बंदे तो नफरत करदा है। महाराज जी ने की कीता, जिथे एक पंगत एक संगत दिती उत्थे जिहदी नौकरी कर रहा है वह करोड़ां पति है मालक, ते मालक भी अपने नौकर दे पैरां च मत्था टेक रहा क्योंकि दे अंदरों हौमे मरे, ते जिहड़ा बेचारा नौकरी कर दे उहदे अंदरों हीनता मर जाए। दो लफ्ज़ सुने, एक हौमे ते एक हीनता। इहनू बाबा साहिब ने बाणी च कहा, चलो मैनू जदों इत्थे आउणा पता नहीं फरीदकोट आके मैनू सच्ची लो अचनचेत बाबा साहिब दी बाणी, फरीदा मन मैदान कर टोए टिब्बे लाखे। याद रखियो टोया नीवा हुंदा है, टिब्बा उच्चा हुंदा है। इहदा मतलब वे कई बंदियां नूं विचारियां नूं इन्नी खीणता टोए विच डिगे आ, कई इन्ने अहंकारी ने टिब्बे ते बैठे हुए आ। कहिंदे जे अल्लाह नूं पाणे एक खीणता नूं खत्म कर, दूजा हौमे नूं खत्म कर। उत्थे तां मत्था टेकिया जांदा सी राणा रंक बराबरी पैरी पवना जग वरताया। इत्थे याद रखियो शख्शी पूजा नहीं हो रही, राणा रंक बराबरी। उस तो बाद दूसरी गल, गुरु ग्रंथ साहिब च एक बचन आउंदा है, मैं परसों सा जिन्ना रात लाइव सुनिया होना मोहाली, शायद परसों ही सी जी, मैं उत्थे मैं कर्ज कीती। उत्थे गुरु ग्रंथ साहिब च एक बचन कह गुणवंती, जो दिसै गुरसिखड़ा तिस निव निव लागू पाए जियो। जदों गुरु गोबिंद सिंह महाराज जी ने अमृत की दात दिती, उन्होंने संगत नूं खालसा बना दिता। गुरसंगत कीनी खालसा, खालसा दे दो लफ्ज़ ने जी, एक खालस दा अर्थ है प्योर शुद्ध, एक खालस दा अर्थ है कि वह जमीन दा टुकड़ा जिहदा संबंध कोई स्टेट नाल नहीं, जिहदा संबंध सीधा फैडरल नाल सेंटर नाल है, जिस जमीन दा किसी जागीरदार नाल किसी राजे नाल किसी जिमीदार नाल संबंध नहीं, सीधा संबंध बादशाह नाल होवे, उहनूं खालसा जमीन कहिंदे सन। साढ़े विद्वान दो ही अर्थ करते, एक तो प्योर करते शुद्ध निर्मल, दूसरा कि गुरसंगत कीनी खालसा भाई गुरदास दूजे जी, क्योंकि अगे हर संगत का इलाके का मसंद हुंदा सी, ए फलाने मसंद की संगत, ए फलाने की संगत। हजूर ने काम ही नबेड़ दिता, कहन लगे संगत सीधी खालसा बन गई, किसी विच मसंद की लोड़ नहीं, सीधा तुहाडा संबंध गुरु दे नाल खालसा बना दिता। गुरसंगत कीनी खालसा, उस वक्त गुरु जी ने जिहड़ा सानू संबोध की बोला दिता वो है वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। थोड़ी जी मैं अर्ज कर देना, क्योंकि मैं वैसे बोलना ही नहीं सी, जदों प्रोफेसर साहब बोले आवाज ही कोई नहीं आई जी, गुरमुखो सतगुरु मालवे आए, जदों भाई डल्ला साहब दे कोल आए आ
जे किसी पढ़ना हो पढ़ो कितने प्रोफेसर पूरन सिंह जी की किताब चुप प्रीत दा शहनशाह वापारी शायद एक लेख है कि भाई डल्ला जी पुछते ने सतगुरु जी वाहगुरु जी का खालसा का अर्थ की है। हुण आम बंदा कहेगा जी ये सौखे अर्थ है वाहगुरु जी का खालसा पंजाबी च, वो कहना महाराज वाहगुरु जी का खालसा का अर्थ की है। हजूर अगे उत्तर देंदे ने इहदे बड़े गहरे अर्थ ने जी, इहदा अर्थ है खालसा वाहगुरु जी का है। हजूर कहने अर्थ तो यह ने पर दुनियावी अर्थ दुनियादारा के तौर पर नहीं टुकते। किवें जी? हजूर ने कहा डल्या जिमें आ बहर निकलने सारे खेत मुरबे कि हर कोई कहता डल्ले के भाई डल्ले दे जी, हवेली भाई डल्ले की, फौज भाई डल्ले की, चौधरी डल्ले कह लो, ये आदमी डल्ले के। पर कह लगे कि चेते रखियो जमीन हवेली घर आदमी तेरे न जुड़े ने पर तेरे ते निर्भर नहीं। कहिंदा महाराज मैं तो सीधा जा बंदा, मैनू सीधा समझाओ मेरे ते निर्भर नहीं। कहन लगे तेरी होंद खत्म भी हो जाएगी ते बंदे फिर भी जींदे रहणगे। लव सुनियो, डल्ला चला जाएगा फौज रहेगी, डल्ला चला जाएगा जमीन रहेगी, चौधरी डल्ला चला जाएगा ते हवेली भी रहेगी। वाहगुरु जी का खालसा ऐसा नहीं। महाराज कहते वाहगुरु जी का खालसा ऐसा है जैसे सूरज और सूरज की किरण। इस थोड़ा जि ध्यान मेरी बेनती ने सुनियो बरीकी नाल, डल्ला ते डल्ले की हवेली ते सूरज ते सूरज की किरण। हजूर कहन लगे देख हवेली जमीन माल डंगर आदमी तेरे तो बिना भी जी सकते आ, पर किरण सूरज तो बिना कदी नहीं हो सकती। सूरज की किरण है ना, जे सूरज है तो किरण है। डल्या खालसा वाहगुरु जी का ऐसा है जैसे सूरज की किरण, ते खालसा ऐसा है जिमें पानी दा चश्मा ते आड़। आड़ च पानी आउंदा चश्मे, चश्मे तो बिना पानी नहीं आउंदा। गुरमुखा याद रखी वाहगुरु है सिख विच ते खालसा है। जे वाहगुरु भुल जाए जिन्ना मर्जी जकारे छड़ी जाए ये खालसा नहीं। इस तरह जिमें फुल ते टाणी, टाणी नालों फुल तोड़ दोगे किन्ने कु दिन रह जूगा जी। इस करके जिहड़ा वाहगुरु जी का खालसा है ये अंदरूनी सांझ है सिख दी वाहगुरु जी दे नाल। उंज साडे जिहड़े लीडर टाइप बंदे हुंदे आ, खिमा करियो मैं किसी नूं कुछ मैं तर्क नहीं किसे ते कर रहा, गुरुद्वारियां च अक्सर वेखो ते थक जांदे ने फतेह बुला बुला के। उह कहो फतेह जी, भाई साहब जी, गुरु फतेह जी, इन्ने च गल नबेड़ दिंदे आ। मैं इत्थों तक देखिया फतेह जी, एक तो जो मान लो पांच सिंह सत कठे ने हाथ मिलाने वाला चलो चल पे होनी चलिया सी मिलाने, सिखा च नहीं सी हैगा जी। साडा जिहड़ा इधर दा कल्चर है वह फतेह बुलाई जांदी सी हाथ जोड़ के। दूजी गल मान लो पांच, मैं देखिया बाहर जी बच्चे बाहर इस तरह करते, जे पांच सिंह बैठे है ना वह हर एक को जानगे वाहिगुरु जी खालसा वाहिगुरु जी की फतेह वाहिगुरु जी खालसा वाहिगुरु जी फतेह। मेरी एक बेनती है जदों समूहक तौर पर एक फतेह बुला दो तो सारियां नूं स्वीकार हो जाती है। हुण मैं फतेह बुलानी, मैं एक एक प्राणी थोड़ा फतेह बुलानी। इसे नूं जदों आपां पंज दा शरीर इकट्ठे जिन्नी कु मैनूं समझ आ, मैं हो सकदा गलत होवां, पर जदों समूह च बुला रहे हैं उदों गुरमुखो इको फतेह नाल। साडे एक महापुरख होए ने बाबा श्याम सिंह जी, अजे मैं फतेह नहीं बुलाई, आपां फतेह दी कथी गल चली है। ਇਹ ਜਦੋਂ ਹੁਣ ਸਵੇਰੇ ਕੀਰਤਨ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਗਰਮੀਆਂ 'ਚ, ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਤਾਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸ਼ਾਇਦ ਉਹ ਆਉਂਦਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਲਾਈਵ, ਆਸਾ ਕਿ ਵਾਰ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਘੰਟਾ ਕੀਰਤਨ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਰੋਜ਼ ਸੁਣਦੇ ਆ, ਉਹਨੂੰ ਤਪਹਿਰੇ ਦਾ ਕੀਰਤਨ ਕਹਿੰਦੇ ਆ। ਜਿਹੜੀ ਡਿਊਟੀ ਛਪਦੀ ਹੈ ਨਾ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਲਿਖਿਆ ਹੁੰਦਾ ਤਪਹਿਰੇ ਦਾ ਕੀਰਤਨ, ਉਹ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਵੇਲੇ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਇਸ ਕੀਰਤਨ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕੀਤੀ ਸੀ ਬਾਬਾ ਸ਼ਾਮ ਸਿੰਘ ਜੀ ਆਟਾ ਮੰਡੀ ਵਾਲੇ, ਸ਼ਾਇਦ ਮੇਰਾ ਕਈਆਂ ਨਾਂ ਸੁਣਿਆ ਹੋਣਾ ਕਿ ਨਹੀਂ। ਹਾਂ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜੀਵਨ ਪੜ੍ਹਨਾ ਸੰਤ ਗਾਥਾ, ਭਾਈ ਵੀਰ ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਤ ਸਦਨ ਪਟਿਆਲਾ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਨੇ ਪਿੱਛੇ ਛਾਪੀ ਕਿਤਾਬ ਇਹਨਾਂ ਦੀ। ਇਹ ਐਵੇਂ ਨਹੀਂ ਕਿ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਪਹੁੰਚੀ, 123 ਸਾਲ ਉਹ ਜੀ ਕੇ ਗਏ ਆ। ਬਾਬਾ ਸ਼ਾਮ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ 70 ਸਾਲ
बिना नागा। याद रखो 70 साल ड्यूटी निभानी कोई छोटी गल नहीं, 70 साल बिना नागा उन्हें तपहरे का कीर्तन किया दरबार साहब अंदर। उदू बाद फिर संगत ने प्रबंधकों ने इनू पक्का कर दिता जी भी ये कीर्तन होवेगा। दूजी गल, दरबार साहब विच कितों भी बाहरों देग नहीं होंदी, सिर्फ इक्को देग अमृत वेले वे जिहड़ी बाबा श्याम सिंह जी दे डेरे तों होंदी। जिन्हां सिंघां ने अमृत वेले इशनान की सेवा की उन्हां नूं पता होना, ते जिहड़े अमृतधारी सिंह ने जदों गुरमुखो जांदे हो जरूर उत्थे सेवा मिल जाती है। घट्टो घट देखिए सही उत्थे नज़ारा की है। उस वक्त तो देग उन्हां दे स्थान तों होंदी, उन्हां नूं कोई सज्जन मिलिया, उन्हें कहा बाबा जी मैं फलाने पिंड च गया सां, मैं पिंड दा मैनूं याद भुल गया जी, उन्हें तुहानूं सिख ने फतेह बुलाई सी, वह बोली नहीं। उन्हें दूजी बार फिर अगे होके क्या बाबा जी, उन्हें आप जी नूं फतेह बुलाई, आवाज ठीक सी पहला, आप जी नूं फतेह बुलाई, वह फिर नहीं बोले। अगे तीजी वारी खलो कहिंदा जी सौंदे नहीं, आप जी नूं फतेह बुलाई, वह खलो के कहिंदे गिरी आप खा गया छिलड़ मैनूं दे जाना, वह चुप कर गया। कहिंदा जी गिरी छिलड़, कहिंदा उन्हें सिर्फ इस तरह क्या सी फतेह, कहिंदा नहीं क्या तो उन्हें वाहगुरु जी का खालसा ही नाल। कहने लगे वाहगुरु तो बिना फतेह सिर्फ छिलड़ हो जाती है, वाहगुरु गरी है। मैं तो आपनों कहा भी जे बुलाई जाती है ना, उन्हें कहा छिलड़ मैनू दे जाने कादी फतेह जे वाहगुरु चेते नहीं। तो दूजी गल, इस फतेह विच सिमरन ते समर्पण है। जदों असी वाहगुरु बोलने हैं सिमरन है, जी का खालसा समर्पण है। फिर इत्थे नहीं कहा कि खालसा जुझारू खालसा जितेगा, ये नहीं कि जित खालसे दी होवेगी, खालसा वाहगुरु जी का है। खालसा किसे भी मुकाम ते पहुंचे मत कहे कि मैं जित के आया, ये जितन तो बाद भी कहिंदा फतेह वाहगुरु जी की है, ये तेरी कृपा नाल फतेह हुई है। इस करके मेरी बेनती है ये फतेह कोई कहेगा जी कल्ली सिखां दी, ओ नहीं प्यारिओ, ये ते पूरी मानवता दी है। इस करके आप जितने बैठे हो करो कृपा, क्योंकि प्रसंग बड़ा लंबेरा है, पर मैं ट्यूक मात्र आप जी ने सांझा कर जाऊंगा। आप जितने हजूर दे चरणा विच उपस्थित हो, कोई रसना विरवी वांझी ना रहे, प्यार अदब सहित सारे बोलो, जिन्हें कदी भी नहीं बोलिया वह भी गज के बुलाओ जी वाहे गुरु जी का खालसा वाहे गुरु जी की फतेह। अज आप जी साहबजादियां दी शहादत नूं समर्पित इस गुरमत दीवान दी हाजरी भर रहे हो। जो शहीद लफज है साढ़े सिख जगत विच बहुत ज्यादा ही प्रचलित है। मैं एक बार फरीदकोट ही कथा करदिया मैनूं याद है, मैं अरदास संबंधी कुछ बेनती की सी। उंज गुरमुखो असी रोजाना अपने शहीदां नूं नमस्कार करके घरों निकलने हैं शाब्दिक तौर ते। जदों असी अरदास दा दूसरा पदा पढ़ने हाँ कि पंजां प्यारियां, इन्हां पंजां चों तीन प्यारे चमकौर साहिब शहीद होए आ, भाई साहिब सिंह, भाई हिम्मत सिंह ते भाई मोहकम सिंह जी। अगे फिर असीं कहिंदे चार साहिबजादियां, इन्हां विच्चों दो साहिबजादे वड्डे चमकौर शहीद होए आ। फिर अगला शब्द है 40 मुक्तियां, इस विच एक तां मुक्तसर वाले, दूसरा शब्द कई विद्वान जिहड़े ने उह 40 दी गिनती दरअसल चमकौर साहिब वाली भी करदे आ। असीं रोज़ याद करने आ पंजां प्यारियां, चौहां साहबजादियां, 40 मुक्तियां, हठियां, जपियां, तपियां, जिन्हां नाम जपिया, वंड छकिया, देग चलाई, तेग वाही, देख के अन डिठ कीता। यह शब्द बहुत गहरे ने, उंज जे किसी ने सुननी हुई, मैं तकरीबन मेरा ख्याल 20 साल पहला एक कथा की है, 78 घंटे की है, सिर्फ अरदास की कथा, आप जी डिटेल सुन सकते हो सारी।
क्योंकि इस करके मैं हठी जपी शब्द की व्याख्या नहीं कर रहा। हठियां जपियां तपियां अगे फिर क्या, जिन्ना नाम जपिया वंड छकिया देख चलाई तेग वाही देख के अन डिट कीता तिन्हां प्यारियां सच्यारियां दी कमाई दा ध्यान तरके खालसा जी बोलो जी वाहिगुरु। असी रोज इन्हां गुरमुखां नूं याद करने हैं, इस विच शहीद भी ने। उस तो अगला जिहड़ा पदा है उस विच गिनती नहीं दित्ती। इस पहले पदे विच प्यारियां दी गिनती है, साहिबजादियां दी गिनती है, मुक्तियां दी गिनती है। उस तो अगले पदे विच कोई गिनती नहीं, उत्ते शब्द ने जिन्ना सिंगा सिंगनिया ने धर्म हेत सीस दिते, बंद बंद कटाए खोपरियां लुखाइया चरखड़ियां ते चढ़े आरिया नाल चिराए गए गुरुद्वारियां दी सेवा लई कुर्बानियां कीतियां, धर्म नहीं हारिया सिखी केसा। याद रखियो ये बहुत गहरा नुकता है। जे की जी मैं सिख हाँ, मैं सिखी की सेवा कर रहा ता की होया जे जे केस नहीं रखे तो, पर उस अरदास विच सिखी नाल शब्द उन्हां केस पाए ने। सिखी केसा सवासा नाल निभाई गुरमुखो, सवासा नाल केस निभे। इसे करके जिहड़ा अखीर वाला पद है जिहदे विच दान मंगे गए सिखां नूं सिखी दान, सब तो पहला दान की मंगे है केस दान। फिर मेरी बेनती है कि धर्म नहीं खा रहा सिखी केसा सवासा नाल निभाई तिना दी कमाई दा ध्यान तरके खालसा जी बोलो जी वाहिगुरु। मैं अर्ज करांगा कि सतगुरु गुरु गोबिंद सिंह महाराज कल भी जो प्रोफेसर साहब दस रहे सन, तो मेरी एक इच्छा है अगे साहबजादियां दे मनांदे सन इस वारी दिल्ली चांदनी चौंक जो सतगुरु जी दे शहादत वाले थां दी रात नूं इशनान करन दी सेवा मिली, इक्को आवाज आई ओ मना जिथे सतगुरु दे सीस दा संस्कार कीता उत्थे क्यों नहीं सिख इकट्ठे हुंदे, क्योंकि सीसगंज जिहड़ा आनंदपुर साहिब है वो थड़ा गुरदेव गुरु कलगीधर जी दे वेले दा बनाया है। गुरु गोबिंद सिंह 29-30 साल जिन्ना समा आनंदपुर रहे आ हर रोजाना सतगुरु उस थड़े ते नमस्कार करके आउंदे सन। अगली बेनती, जिस दिन गुरदेव ने श्री आनंदपुर साहब त्यागिया सी 6 पौ दी रात, मैं अर्ज करना उस शाम चारे साहबजादे हजूर दे माता जी गुरदेव दे महल 5 प्यारे ते होर सिख आनंदपुर साहब किला छड़न तो पहला उस सीसगंज वाली थां ते नमस्कार कीती सी। उत्थे तुर लग्या भाई गुरबख्श राय नूं कहा सी कि असी चले हां, साढ़े जान तो बाद इस अस्थान की सेवा संभाल तुसा ने करनी है। ये कल मैं अर्ज की अंदर मैं गया वो ही थां है जी, बिल्कुल किसी ने छेड़िया नहीं। वो गुरु गोबिंद सिंह जी दे वेले दे जदों श्री आनंदपुर साहब गए तो सीसगंज प्लीज जरूर जायो। सीसगंज के सामने एक गुरद्वारा है जिथे कल दीवान लग्या होया सी, उसनू अकाल बुंगा कहिंदे आ। उधर सीस का संस्कार हो रहा सी, उधर धन गुरु गोबिंद सिंह अकाल बुंगे वाले थड़े ते बैठे सन। सच्ची मुची उस बल दियां होया लपटां विचों गुरु गोबिंद सिंह जी ने ऐलान किया हुण जालम राज की मैं जड़ पट के छड्डांगा। तो सिखां नू पता ही नहीं जी, मैं गुरु मैं सब लई नहीं कह रहा, बड़ी वड्डी घटना है वो। मैं अज भी किसी गुरमुख नाल गल हुई, मैं कहा बाबा दीप सिंह जी का जिथे सीस उतरिया जिथे संस्कार होया लखां गिनतां रो जांदियां, लखां दी गिनती संगत जांदी है, पर जिथे गुरु तेग बहादुर साहब दे सीस दा संस्कार होया। कल सिंह साहब कह रहे सन साल बाद 50 बंदे असीं इकट्ठे हुंदे आ जरूर जाए, असीं अगले साल तो बहुत वड्डे पद्धर ते। गुरु गोबिंद सिंह महाराज अपने समय दे तकरीबन 29 साल आनंदपुर साहब की धरती ते रहे, 5-6 साल सतगुरां दे पहला पटना साहब बतीत होया, रस्ते च समा लगा 29 साल दे करीब हजूर इत्थे रहे, 3 साल गुरु गोबिंद सिंह महाराज पौंटा साहब की धरती ते रहे। हुण याद रखियो ये जमीन किसी की दबी हुई नहीं, आनंदपुर साहब की धरती जिहड़ी राणी चंपा तो लई गई है, ते सतगुरु गुरु तेग बहादुर साहब ने पैसे दे के जमीन खरीदी जिथे अपना आनंदपुर साहब कह।
गुरु तेग बहादुर साहब जी ने माखोवाल का नाम अपनी माता जी के नाम से रखा चक नानकी। समा आया इस शहर का नाम हजूर ने आनंदपुर साहब रख दिता। गुरु तेग बहादुर महाराज श्री आनंदपुर साहब की धरती तो ही तुरदे आ जदों कश्मीर तो ब्राह्मणा ने आके पुकार की। सतगुरु गुरु गोबिंद सिंह आनंदपुर साहब 29 साल रहे आ। उस 29 साल विच जो कोई साड़ी झोली च पा दिता गुरमुखो उन्हूं कोई माई का लाल कई जन्म ला के भी बयान नहीं कर सकता। किवें उत्थे गुरमुखो पौंटा साहब जाप साहब उचारण किया, अकाल उसत उचारण की, आनंदपुर साहब की धरती दिते सतगुरां आप बाणी उचारण की। उत्थे 52 कवियां ने रचनावां कीतियां, उत्थे तकरीबन 35 लिखारियां ने उलथा किया, उत्थे 4 लिखारी हर वेले गुरु गोबिंद सिंह महाराज जी दे नार रहिंदे सन। इस पक्ष नूं वी लईए। दूसरा, उस धरती ते लंगर एक कर दिता, उस धरती ते रणजीत नगारे वजे, उस धरती दे उत्ते खोले महल्ले कढे गए, उस धरती ते गुरु गोबिंद सिंह जी दे 3 साहिबजादियां दा जन्म होया, बाबा जुझार सिंह जी, बाबा जोरावर सिंह जी ते बाबा फतेह सिंह जी। बाबा अजीत सिंह जी दा जन्म है वह पौंटा साहब की धरती ते होया। उत्थे हजूर दे 3 साहिबजादे उन्हां दा जन्म। उस तो अगे उस धरती दे उत्ते सतगुरु गुरु गोबिंद सिंह ने सब तो वड्डी जिहड़ी दात दित्ती उह सानूं खंडे बाटे की पहुल दित्ती है। इस नूं थोड़ा जिहा मेरी बेनती नूं सुणियो ध्यान नाल। पंजां ने अपने सीस भेट कीते। इतिहास कहिंदा हजारां की गिनती सी, कोई 80,000 कहिंदा है। इहदा मतलब आवाज़ भी सिर्फ 5 उठे ने। पंजां ने सीस भेट कीते। धन गुरु गोबिंद सिंह महाराज जी ने उन्हां पंजां नूं अमृत की दात दित्ती ते आप अमृत की दात लई। असीं इन्नी कु गल करने आ। एक दिन तख्त ते जदों मैं गया मेरे मन च आया मना इत्थे तां गुरु गोबिंद सिंह जी ने आपा दे दिता सी सिखां नूं। इस नूं सुणियो, जिहड़ी बख्शिश करतारपुर गुरु नानक साहब ने गुरु अंगद देव जी ते कीती। गुरु अंगद देव जी ने 8 साल सेवा गुरु नानक साहब की कीती। गुरु नानक साहब जी ने अपने वल्लों जदों गद्दी दित्ती, गुरियाई दित्ती, गुरु अंगद साहब दे सन्मुख उन्होंने मत्था टेक दिता। गुरु ग्रंथ साहिब च एक वचन आउंदा, गुर चेले रह रास की नानक सलामत थीमदै सह टिक्का दितोस जीवदै। आप नमस्कार कर दित्ती। हुण इह मतलब सुणियो ध्यान नाल। जदों मत्था टेक दिता वह जोत निरंतरता विच अगे चलन लग पई। गुरु नानक साहब तो अगे जोत रूप और आप गुरु नानक कहायो ताते अंगद भयो तत् स्यों तत् मिलायो अंगद कृपा तार अमर सतगुर थिर कियो अमरदास अमृत छतर गुर रामह दियो। ये निरंतर नाल जोत अगे तुरी। हुण जदों गुरु गोबिंद सिंह जी ने अमृत छकाया जी, पंजां नूं दिता छका के आप छकिया, इहदा कारण गुर चेले दी है तां रह रस, पर असल च गुरदेव जी ने यह गल उदन दे दिती। उदो सिर्फ केवल एक सतगुरु चरण पौल देंदे सन। उदो तक उदन जदों पंजां तो अमृत की दात लई उदन वह खेड़ वरता दिती कि अज तो बाद जिथे भी 5 इकट्ठे होणगे वह अमृत की दात अगे दे सकदे आ। जिहड़ा अगे केवल गुरु देंदा सी वह दात उन्हूं पंजां विच वरतन लग पई। इस नुकते नूं फिर सुनियो गुरमुखो, बड़े मैं सरल शब्द वरतन लगा। फिर यह नहीं कहा कि जिहड़े आनंदपुर साहब की धरती ते 5 प्यारे ने सिर्फ यही अमृत छका सकदे आ। उदन एडी वड्डी बख्शिश कीती जे पंजां ने सीस दिते, सतगुरां ने अपना आपा दे दिता। हुण अज भी तुसीं इक्को वेले देश प्रदेश विच पंजाब विच पूरी दुनिया च मान लो 2000 अमृत संचार हो रहा है। इहदा मतलब 2000 अमृत संचार ते हर अमृत संचार ते 5 प्यारे ने। कदी कोई कह सकदा है कि अजे फलाने शहर च 5 प्यारे छका रहे ने, अजे तुहाडी वारी नहीं आई। उदन सब तो वड्डी किरपा कीती, एक तो गुरु जी अनेक हो गए। उन्हां कहा इक्को वेले भावे जिन्ने मर्जी जथे बन जाण, जिथे जिथे 5 प्यारे अमृत की दात देणगे उन्हां विच मैं आप वरतांगा।
ਇਹ ਉਦਣ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਕਿਰਪਾ ਹੋਈ। ਉੱਥੇ ਲਿਖਿਆ ਵੀ ਸਾਡੇ ਭਾਈ ਸੰਤੋਖ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ ਕਿ ਖਾਲਸਾ ਗੁਰੂ ਗੁਰੂ ਖਾਲਸਾ ਕਰੂੰ ਮੈਂ ਅਬ ਜੈਸੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਜੀ ਅੰਗਦ ਕੋ ਕੀਨੀਓ। ਇਹ ਲਫ਼ਜ਼ ਸੁਣਿਓ, ਖਾਲਸਾ ਗੁਰੂ ਗੁਰੂ ਖਾਲਸਾ ਕਰੂੰ ਮੈਂ ਅਬ ਜੈਸੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਜੀ ਅੰਗਦ ਕੋ ਕੀਨੀਓ, ਸੰਕਨਾ ਕਰੀਦਾ ਸਾਵਧਾਨ ਹੋਏ ਦੀਜੈ ਅਬ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਛਕਾਵੋ ਮੋਏ ਜੈਸੇ ਤੁਮ ਲੀਨੀਓ। ਉਸ 29 ਸਾਲ 'ਚ ਬੜੀਆਂ ਬਖਸ਼ਾਂ ਵਰਤੀਆਂ, ਉੱਥੇ ਹਮਲੇ ਵੀ ਹੋਏ। ਹੁਣੇ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰ ਰਹੇ ਸਨ ਢਾਡੀ ਸਾਹਿਬ ਜੀ, ਸਮਾਂ ਆਇਆ ਜੀ ਆਨੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਘੇਰਾ ਪਾ ਲਿਆ। ਦੇਸੀ ਮਹੀਨੇ 'ਚ ਮੈਂ ਜੇਠ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਕਹਾਂਗਾ ਅਤੇ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਵੀ ਜੇ ਕਹਾਂਗੇ ਤਾਂ ਮਈ ਦੇ ਮਹੀਨੇ 'ਚ ਘੇਰਾ ਪਿਆ, ਸਾਰੀਆਂ ਗਰਮੀਆਂ ਘੇਰਾ, ਸਾਰੀ ਬਰਸਾਤ ਘੇਰਾ, ਸਰਦੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈ। ਗੁਰਮੁਖੋ 6 ਪੋਹ ਦੀ ਰਾਤ ਤੱਕ ਆਨੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਘੇਰਾ ਸੀ। ਇਹ ਥੋੜ੍ਹੇ ਜਿਹੇ ਦਿਨ ਆਪ ਜੀ ਅਗਲੇ ਚੇਤੇ ਰੱਖਿਓ, ਜਿਸ ਹਿਰਦੇ 'ਚ ਭਾਵਨਾ ਹੈ ਉਸ ਇੱਕ ਇੱਕ ਦਿਨ ਨੂੰ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਾਂ ਚੱਲ ਪਾਂਗੇ। ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਉਹ ਦਿਨ ਹੀ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝੇ ਕਰਕੇ ਜਾਣੇ ਆ, ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੁਛ ਨਹੀਂ। 6 ਪੋਹ ਤੱਕ ਇਹ ਘੇਰਾ ਪਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਉਸ ਵਕਤ ਸੰਨ 1704 ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਕੁਛ ਵਿਦਵਾਨਾਂ ਦਾ ਮਤ 1705 ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਪਰ ਜੋ ਸਾਡੀ ਰੀਤ ਪ੍ਰਚਲਿਤ ਹੈ, ਇਸ ਘੇਰੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਹੋਇਆ। ਇਸ ਵਿੱਚ ਬੇਦਾਵੇ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਪਰ ਮੈਂ ਫਿਰ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂਗਾ, ਵੱਖਰਾ ਵਿਸ਼ਾ ਹੈ। ਬੇਦਾਵਾ ਕਿੱਥੇ ਲਿਖਿਆ ਗਿਆ, ਪਰ ਲਿਖਿਆ ਜ਼ਰੂਰ ਗਿਆ। ਜੇ ਕਹੋ ਲਿਖਿਆ ਨਹੀਂ ਗਿਆ, ਇਹ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਝੂਠ ਹੈ। ਜੇ ਲਿਖਿਆ ਨਹੀਂ ਗਿਆ ਫਿਰ ਪਾੜ ਕੀ ਦਿੱਤਾ। ਪੰਥ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਤੁਹਾਡੇ ਮਾਲਵੇ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਵੀ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਪਰ ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂਗਾ, ਇਸ ਘੇਰੇ ਵਿੱਚ ਸਿੱਖੀ ਕਰੈਕਟਰ ਬੜਾ ਉੱਭਰ ਕੇ ਹੋਰ ਆਇਆ। ਇਸੇ ਘੇਰੇ ਦੇ ਸਮੇਂ ਵਿੱਚ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਭਾਈ ਕਨਈਆ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਮਸ਼ਕ ਪਾਣੀ ਦੀ ਭਰ ਕੇ ਚਿੱਟੇ ਰੰਗ ਦਾ ਨਿੱਕਾ ਜਿਹਾ ਫਲੈਗ ਝੰਡਾ ਲਾ ਕੇ ਸੱਚ ਇਵੇਂ ਡਿੱਗਿਆ ਹੋਇਆਂ ਦੇ ਮੂੰਹ ਨਾਲ ਹੱਥ ਲਾ ਕੇ ਪਾਣੀ ਪਿਲਾਉਂਦੇ ਆ। ਗੁਰਮੁਖੋ ਜੇ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਹਜ਼ੂਰ ਕਹਿੰਦੇ ਤੁਸੀਂ ਦੁਸ਼ਮਣ ਨੂੰ ਪਾਣੀ ਪਿਲਾ ਰਹੇ ਹੋ, ਕਹਿੰਦੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਦੁਸ਼ਮਣ ਨੂੰ ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਪਿਲਾ ਰਿਹਾ। ਕੋਲਸ਼ਲੇ ਖਲੋਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਅਸੀਂ ਦੁਸ਼ਮਣ ਮਾਰਨੇ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਜਿੰਦੇ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਮੈਂ ਵੀ ਤਾਂ ਮਾਰਨਾ ਹਾਂ। ਹਜ਼ੂਰ ਪੁੱਛਦੇ ਨੇ ਕਿਹਨੂੰ ਮਾਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਸ਼ਸਤਰ ਨਾਲ ਦੁਸ਼ਮਣ ਮਾਰਦੇ ਨੇ, ਜਦੋਂ ਦੁਸ਼ਮਣ ਬੇਬਸ ਹੋ ਕੇ ਪਾਣੀ ਮੰਗਦਾ, ਮੈਂ ਪਾਣੀ ਦੀ ਘੁੱਟ ਪਿਆ ਕੇ ਦੁਸ਼ਮਣੀ ਮਾਰਨਾ ਪਿਆ। ਇਹ ਲਫ਼ਜ਼ ਸੁਣਿਓ, ਮੈਂ ਬੀਜ ਹੀ ਮਾਰ ਰਿਹਾ ਵਾਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਦੁਸ਼ਮਣ ਨਹੀਂ। ਉੱਥੇ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਕੇ ਇਸੇ ਘੇਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਮਲਮ ਦੀ ਡੱਬੀ ਮੰਗਾ ਕੇ ਅਤੇ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ ਪੱਟੀ ਦਿੱਤੀ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਪਾਣੀ ਨਾਲ ਜੇ ਕਿਸੇ ਦੇ ਬਚਨ ਦੀ ਉਮੀਦ ਹੋਵੇ ਤੇ ਉਹਦੀ ਪੱਟੀ ਤੇ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਦੇ ਕਰੇ। ਸ਼੍ਰੀਮਾਨ ਭਾਈ ਵੀਰ ਸਿੰਘ ਨੇ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਤੈਨੂੰ ਪਿਆ ਪਲਾਵਾਂ ਪਾਣੀ। ਭਾਈ ਕਨਈਆ ਸਾਹਿਬ ਜੀ, ਅੱਜ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਭਾਈ ਵੀਰ ਸਿੰਘ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਨਮ ਦਿਹਾੜਾ ਵੀ ਹੈ, 150 ਸਾਲ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਅੱਜ ਇੱਕ ਨਜ਼ਮ ਵੀ ਲਿਖੀ ਸੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜੀ, ਮੈਂ ਇੱਕੋ ਕਹਿੰਦਾ, ਗੁਰਮੁਖੋ ਬਹੁਤ ਵਿਦਵਾਨ ਨੇ, ਇੱਕ ਦੋ ਇੱਕ ਚੜ੍ਹਨ ਦੀਆਂ, ਪਰ ਨਾਮ ਅਭਿਆਸੀ ਲਈ ਜਿਸ ਬੰਦੇ ਦਾ ਅੰਦਰ ਬਿਲਕੁਲ ਸੁੱਕ ਜਾਏ, ਭਾਈ ਵੀਰ ਸਿੰਘ ਦੀ ਕੋਈ ਰਚਨਾ, ਵਾਰਤਕ ਲੈ ਲਓ, ਪੋਇਟਰੀ ਲੈ ਲਓ, ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਟੀਕਾ ਲੈ ਲਓ, 2 ਪੇਜ ਪੜ੍ਹ ਲਓ, ਸ਼ਰਧਾ ਸਹਿਤ ਉਸੇ ਵਕਤ ਮਨ ਜਿਹੜਾ ਭਾਵਨਾ ਨਾਲ ਭਿੱਜ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਉਂਝ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਹਰ ਗ੍ਰਿਸ਼ਤੀ ਨੂੰ ਬਾਬਾ ਨੋਦ ਸਿੰਘ ਜ਼ਰੂਰ ਪੜ੍ਹਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਨਾ ਬਾਬਾ ਨੋਦ ਸਿੰਘ ਨਾਵਲ ਹੈ ਜੀ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਪੜ੍ਹਿਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ, ਪਰ ਹਰ ਗ੍ਰਿਸ਼ਤੀ ਨੂੰ ਉਹ ਨਾਵਲ ਜ਼ਰੂਰ ਪੜ੍ਹਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦਾ ਕਲਗੀਧਰ ਚਮਤਕਾਰ, ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਚਮਤਕਾਰ, ਸੰਤ ਬਿਮਲਾ ਸਿੰਘ, ਸੁੰਦਰੀ ਵਿਜੈ ਸਿੰਘ, ਇਹ ਸੁੰਦਰੀ ਵਿਜੈ ਸਿੰਘ ਉਹ ਨਾਵਲ ਸਨ ਜਿਹਨੇ ਉਸ ਵਕਤ ਦੀ ਨਿੱਗਰਦੀ ਹੋਈ ਜਵਾਨੀ ਨੂੰ ਖੜਿਆ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਸੀ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮਹਾਂਕਾਵ ਹੈ ਰਾਣਾ ਸੂਰਤ ਸਿੰਘ। ਚਲੋ ਮੈਂ ਹਾਜ਼ਰੀ ਲਵਾਉਣ ਲੱਗਾ, ਅੱਜ ਵੈਸੇ ਚੀਫ ਖਾਲਸਾ ਦੀਵਾਨ ਸਿੱਖ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਕਾਨਫਰੰਸ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦਾਸ ਨੂੰ ਆਮੰਤ੍ਰਿਤ ਕੀਤਾ ਸੀ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਆਇਓ, ਪਰ ਮੈਂ ਸਰੀਰ ਠੀਕ ਹੋਣ ਕਰਕੇ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਿਆ। ਅੱਜ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ, ਕਿਉਂਕਿ ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਪੰਜਾਬੀ ਜਿਹੜੀ ਅੱਜ ਪੋਇਟਰੀ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਬ੍ਰਜ ਭਾਸ਼ਾ ਹੀ, ਸਾਰੀ ਲਿਪੀ ਗੁਰਮੁਖੀ ਹੈ ਪਰ ਭਾਸ਼ਾ ਤਾਂ ਬ੍ਰਜ ਹੈ ਨਾ। ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ, ਅਸੀਂ ਜਦੋਂ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਨੇ, ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦੀ ਬਾਣੀ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਕਿਹਨੂੰ ਕਿਹੋ ਜੀ, ਮਿੱਤਰ ਪਿਆਰੇ ਨੂੰ ਹਾਲ ਮੁਰੀਦਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ, ਚੰਡੀ ਦੀ ਵਾਰ,
लखी जंगल खालसा आए दीदार लगो ने जेड़े सवैये रोज आ पढ़ दे श्रावक शुद्ध समूह सिदान के पंजाबी ने सारी ब्रज भाषा है। सिक्रिप्ट गुरमुखी है, तुसी प्रोफेसर साहब बैठे हो गुरमुखी लिपिक है पर भाषा तो ब्रज है ना जी। उस तो बाद तुसी देख लो साढ़े आंदे ने महिमा प्रकाश ब्रज भाषा, गुरु नानक प्रकाश ब्रज भाषा, गुर प्रताप सूरज ब्रज भाषा, गुरबिलास पातशाही गुरबिलास दसवीं ब्रज भाषा, इतों तक रतन सिंह भंगू का पंथ प्रकाश भी उहदे विच ब्रज भाषा। खिमा कर दिओ पंजाबी च वारतक ते पोइटरी नूं जे किसी ने गुरमुखी च जन्म दिता है तो भाई साहब भाई वीर सिंह जी ने दिता। मैनू पता है कि विद्वानां दी इक लाबी हुंदी है, उन्हां दी शरदा नूं नहीं वो स्वीकार करदे क्योंकि उन्हां दी हो सकदा पढ़े लिखे प्रोफेसर साहब मेरी गल ना महसूस करियो क्योंकि अज भी भाई साहब उत्ते बहुत कुछ हुंदा जी। पर मैं एक उदाहरण तुहानूं दे देना, प्रोफेसर पूरन सिंह का नाम तो सुनिया होना, देखो जी पिंड चो संगत आई है ना गुरमुखो जो नाम ही पता लगे सुनियो जरूर क्योंकि विशा तो लटरेरी बंदियां दा ना, यह नहीं कि संगत जानते कोई नहीं। प्रोफेसर पूरन एक भगत पूरन सिंह जी ने, प्रोफेसर पूरन सिंह साडा साहित्यकार साहित्य जगत कहिंदा पंजाब का छेवां दरिया प्रोफेसर पूरन सिंह जिन्हां रचनावां नूं अक्सर विद्वान कोट करदे आ ना पंजाब ना हिंदू ना मुसलमान पंजाब जिउंदा गुरां दे नां ते। उहदी पोइटरी इहो जी है, चलो महाराज दा प्रकाश है, उह कहिंदा कि पूर्ण आखे गोरख नाथ नूं पकड़ अपनियां मुंदरां ते कन्न कर मेरे साबत, तैनूं पता लग जाए गुरु नानक दे सिख नूं हथ पाउण दा। बंदा कहिंदा वी कमल मारदे पए ने, उन्हें इको गल सिद्ध की झील जेड़ी है गुरु नानक साहब है, हर प्यार दा जेड़ा चश्मा गुरु नानक विचों निकलिया है। मैं सिर्फ एक उदाहरण दे के भाई साहब जी की किन्नी चुंबकी शक्ति सी भाई वीर सिंह जी की, तो मैं सच्ची तुहानूं दसा मैं उन्होंने बहुत पढ़ना हाँ। सच है जेड़ा बंदा भाई वीर सिंह जी का टीका पढ़ गया जपजी साहब का ना, मैं सच्ची मुची कहांगा उन्हें नमस्कार करांगा क्योंकि उस टीके पढ़ने वास्ते भी बहुत बरीक सूरत चाहिए है। आम बंदा टीका नूं मूल मंत्र ही पढ़ लियो जी जिहड़ा उन्हें टीका किया, क्योंकि साड़ी एक प्रॉब्लम है। मैं अज फिर तुहानूं फिर बेनती करिया, गुस्सा ना करियो, अज सिर्फ धड़िया की जथेबंदी की अपने बार मुखी भेख की कथा होंदी पई है, गुरु ग्रंथ साहब की कथा कड़ी हो रही है जी। मेरी जथेबंदी वड्डी, मेरी संपर्दा वड्डी, वो गुरमुखो जेड़ा वक्त गुरु दियां सिफतां करन दा सी एक दूजे नूं ठिब्बियां लाउण ते लगे होए, ते फिर अपने अपने धड़े ने। प्रोफेसर पूरन सिंह यह बचपन च अमृतधारी सी, बड़ी तीखण बुद्धि वाले सन, यह जापान पढ़न गए तिलक गए, यह बोधिज्म नूं धारण कर लिया ना केस कटा दिते बोधि बन गए, फिर स्वामी राम जी की संगत करके ये वेदांती बन गए, इन्हें भगवा चोला पा लिया, ये वापस आए पंजाब, ये कलकत्ते रुके 37 साल ना जी प्रोफेसर पूरन सिंह होनी कले साहित्यकार ने कमाल का साइंटिस्ट, अंग्रेजा वेले उन्हें अपने हाथों बंब बना दिता सी जी। प्रोफेसर पूरन सिंह जदों कलकत्ते आए मां लैन गई, ये वापस आए पंजाब, ये अपनी भैन नूं बहुत प्यार करते सन पर भगवें कपड़े सन्यासी ते असर की, मां ने पहचान के गले नाल लाया कहिंदी पुत तेरी भैन बहुत बीमार है, बड़ा इमोशनल बंदा सी, ये वापस आ गए। जदों आए भैन ने चेहरा देखिया कहिंदे उस वक्त उन्हूं इन्ना झटका लगा, वो बीमार सी बच्चे नूं जन्म देन वेले उन्हें हाथ पकड़ के क्या बापा, क्योंकि पोठोहारी विच बापा वड्डे भरा नूं कहिंदे आ बापा, उन्हें भैन दी अखां च पानी, उन्हें आखरी साह लैंदा क्या तू भगवें कपड़े पा ले ने पर जिहदा तेरे नाल रिश्ता होया उहदा विआह जरूर करा ले, इन्नी गल कह के उहदी डैथ हो गई, उन्हें विआह कराया भगवें कपड़िया च। यह सिख एजुकेशन कानफ्रेंस 1912 च गए, इन्हां नूं बुलाया सी कि तुसीं बोलना है खेती ते ज़रायत ते। प्रोफेसर पूरन सिंह गए ते कीर्तन हो रहा सी,
गुरमुख सच्ची मुची ओनू अपना भुल गया किथे मैं बोधी किथे मैं वेदांती किथे मैं साइंटिस्ट जेड़ा बचपन विच किते रल के शब्द पढ़ते होंगे सन कीर्तन विच अंदर वाला पूरन सिंह सिखी वाला जाग गया उन्हें चेते आ गया मैं तो कीर्तन करता सा मैं तो अमृतधारी सा पता नहीं उस संगत विच इन्नी कृपा हुई प्रोफेसर पूरन सिंह का सच्ची मुची सारा अगो बस्तर भिज गया बैराग विच रो रो के ये फिर बोले सिखी ते कहने उस वक्त बिल्कुल समा रुक गया स्टेज सकत्तर ने प्रोफेसर पूरन सिंह का हाथ पकड़ के श्रीमान भाई वीर सिंह जी ने पकड़ा दिता कहने भाई वीर सिंह अपने कोल जिथे रुके सन उथे लै गए उस वक्त जो स्टेज ते पकड़ाया उन्हें सीने ना ला के सिर्फ ए सिर ते हाथ फेरिया इनी गल कही इन्ने कोमल केस ने कैंची ना कट दियो इनी गल कही स्टेज ते चले गए अंदर अद्धी रात तक प्रोफेसर पूरन सिंह तर्क करी गया सवाल करी गया भाई वीर सिंह जवाब दे गए उन्हें हर तर्क किया सिखी ते बाणे ते जो भी सी अखीर ते अद्धी रात नू रो के कहिंदा है रुमाल ला के मैनू सिर ते बन्नन वास्ते दस्तार दे दियो उस वक्त की वापरिया अज उस महान पवित्र आत्मा का 150 जन्म दिहाड़ा है 150 150 साल पहला मैं थोड़ी जी एक गल कह के ये फिर अपने चले गए जी देहरादून मैं तां तुहानूं कहन लगा भी जे किसी डिटेल नाल पढ़ना होवे गुरमुख जीवन पढ़ियो जां पटियाला यूनिवर्सिटी ने किताब छापी है अपना सरदार कृपाल सिंह कसेल ना सुनिया होना कसेल साहब का गुरमुखो पढ़िया करो मेरी बेनती हाथ जोड़ के उन्हां दी किताब है राजहंस मैं उहदे विचों एक उदाहरण देन लगा पूरन सिंह देहरादून जदों गए तो थोड़ा जिहा दाड़ा भी वध गया तो चिट्टी दस्तार बन्नी गोल इन्होंने स्पैशल रखिया सी बंदा जिहड़ा शेव करदा सी आके वह जदों आया वेख्या भी दाड़ा तो उहनूं कहिंदे आ जिहड़ा समान है ना केस कट्टण वाला अज तो बाद मेरे बूवे तो बाहर रख दे पैसे तैनूं मुंज दे देंगा कहिंदा जी क्यों कहिंदा जिस सिर ते गुरु नानक दे बख्शे दा हाथ फिर जाए उत्थे कैंची नहीं फिरदी हुंदी बस आ है भाई वीर सिंह जिदे सिर ते हाथ फिर जाए कैंची नहीं फिर इन्हें बड़े तर्रे लाए मैनू अमृत छकाओ मैनू अमृत छकाओ भाई साहब नूं पता सी इमोशनल बंदा है याद रखियो इमोशनल बंदा जिहड़ा हुंदा है वह हमदर्द भी बड़ा हुंदा है ते जिद्दन विरोधी होवे उदों दुश्मनी बड़ी कमांदा है ये तजर्बा रखियो इमोशनल बंदा जिहड़ा है हमदर्द बड़ा हुंदा है ते जिद्दन विरोधी हो जाए पोतड़े जन्म दे सारे फोल देंदा है क्योंकि उन्हें उधर चलना पैंदा इन्होंने खीर ते एक चिट्ठी लिखी भाई वीर सिंह जी ने वो चिट्ठी सी बेटी सोई सोई झट जागदी अपने बाबल पासों कुछ मंगदी मेरा डाढ़ा जीओड़ा अतावला मेरा काज रचाई बाबला इस अर्थे दे सन बेटी दा अर्थ है मेरी आत्मा रात मैनू सौन नहीं देंदी जागदी है मैनू गुरु गोबिंद सिंह जी दे लड़ ला दियो हे मेरे बाबला हुण कदों काज रचाएगा जिद्दन मैं गुरु गोबिंद सिंह जी दा पल्ला पकड़ांगा बेटी सोई सोई झट जागदी अपने बाबल पासों कुछ मंगदी मेरा डाढ़ा जीओड़ा अतावला मेरा काज रचाई बाबला अमर छकाया गया दाड़ा प्रकाश रखदे सन दस्तार सिर ते बन्नी एक साल बाद फिर प्रोफेसर पूरन सिंह अंबाले सिख एजुकेशन कॉन्फ्रेंस से चलो गुरमुख मैनूं बख्श दिया जे मेरा विशा अज नहीं सी है पर अज दिन बड़ा वड्डा है अंबाले गए तो उत्थे जदों एक गुरु गोबिंद सिंह जी ते बोले जी गुरु गोबिंद सिंह दे जलाल ते बोले कहिंदे चेहरा ऐ भखिया होया साडे बंदे मुड़दे नहीं ना किसी ने थल्लों बैठिया करता पिछले साल ते मोना सै तेनू की हो गया सिक्ख्या देन लग पिया गुरु गोबिंद सिंह दी इह की होया भाई वीर सिंह जी कोल बैठे सन स्टेज उत्ते मैं कहना इन्ना हाजिर जवाब उन्होंने सुल्तान बाहू दी कविता ते कविता बना दिती उसे वेले जदों ने पूछा की होया तेनू भाई सनाल ही प्रोफेसर साहब कहिंदे आ कि वाहिगुरु चंबे दी बूटी मन मेरे विच गुरमुख लाई हू शब्दावली वैसे सुल्तान बाहू दी है मैं कहना इन्ने हाजिर जवाब कमाल हो गया
कहने वाहेगुरु चंबे की बूटी मन मेरे विच गुरमुख लाई हू आपे हयात दा पानी मिलिया नहर अरश तो आई हू अंदर बूटी मुश्क मचाया जद फुलन ते आई हू भाई साहब इशारा करके कहने जुग जुग जीवे गुरमुख बाबल जिने बूटी लाई जुग जुग जीवे गुरमुख बाबल जिने बूटी लाई हू। अज श्रीमान भाई साहब भाई वीर सिंह उन्हें पूछा ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ ਪੁੱਛਿਆ ਪ੍ਰੈਸ ਵਾਲੇ ਜਿੰਨੇ ਕੋਈ ਉਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਸਿੱਖੀ ਲਈ ਕੀ ਤੁਸੀਂ ਪੱਛਮ 'ਚ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਆਏ ਹੋ ਕਿਉਂਕਿ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਪੂਰਨ ਸਿੰਘ ਪੱਛਮ ਅਤੇ ਪੂਰਬ ਦਾ ਸੰਵਾਦ ਰਚਾਉਂਦਾ ਆਪਣੀ ਰਚਨਾ 'ਚ। ਇੱਕ ਅਮੈਰੀਕਾ ਦਾ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਕਵੀ ਹੋਇਆ ਵਾਲਟ ਵਿਟਮੈਨ ਸ਼ਾਇਦ ਇੱਥੇ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਪੜ੍ਹਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਹਾਂ ਉਹਨੇ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਲਿਖਿਆ ਉਹ 'ਚ ਕਹਿੰਦਾ ਵਾਲਟ ਵਿਟਮੈਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਸਿੱਖ ਹੈ। ਉਹ ਇੰਨਾ ਬ੍ਰਹਿਮੰਡ ਚੱਲਦਾ ਹਰ ਪ੍ਰੇਮ 'ਚ ਭਿੱਜੀ ਹੋਈ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਇਹ ਮੇਰੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੀ ਨਿਵਾਜੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਉਸ ਬੰਦੇ ਦੀ ਉਡਾਰੀ ਦੇਖੋ। ਉਹਨਾਂ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿ ਸਿੱਖੀ ਦੇ ਪ੍ਰਚਾਰ ਲਈ ਕੀ ਕਰੀਏ ਉਹਨੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ ਸਾਇੰਸ ਪੜ੍ਹੋ ਆਹ ਪੜ੍ਹੋ ਕਹਿੰਦਾ ਉਹ ਸਿੱਖੋ ਸਦੀ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਵੀਰ ਸਿੰਘ ਪੈਦਾ ਕਰ ਲਿਆ ਕਰੋ ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਜ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤਰਕ ਦਾ ਸਮਾਂ ਹੈ। ਭਾਈ ਵੀਰ ਸਿੰਘ ਦੀ ਰਚਨਾ 'ਚ ਤਰਕ ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਜਿਹਨੇ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕਰਨੀ ਬਾਬਾ ਨੋਜ ਸਿੰਘ ਪੜ੍ਹਿਓ ਪਲੀਜ਼ ਹੈ ਨਾਵਲ ਮਨ ਪਹਿਲਾਂ ਨਹੀਂ ਲੱਗਣਾ ਕਿਉਂਕਿ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹਨ ਲਈ ਇਕਾਗਰਤਾ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਨਾ। ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਕਚਰਾ ਭਰਿਆ ਪਿਆ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਗ੍ਰੰਥੀ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਕਥਾਵਾਚਕ ਵਿੱਚ ਬੋਲਦੇ ਨੇ ਸੱਚੀ ਮੁੱਚੀ ਗੁਰੂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਵੀ ਉਹ ਵੀ ਬੋਲੀ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਮੈਂ ਆਪ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂਗਾ ਇਸ ਕਰਕੇ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ ਆਨੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਧਰਤੀ 'ਤੇ ਬਹੁਤ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ। ਆਨੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਘੇਰਾ ਪੈ ਗਿਆ ਉਸ ਘੇਰੇ ਵਿੱਚ 22 ਧਾਰ ਦੇ ਰਾਜਿਆਂ ਦੀ ਵੀ ਸ਼ਮੂਲੀਅਤ ਸੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸੂਬਾ ਸਰਹੰਦ ਸੂਬਾ ਲਾਹੌਰ ਇਹ ਜਿੰਨੇ ਸੂਬੇ ਸਨ ਇਹ ਸਾਰੇ ਆਨੰਦਪੁਰ ਨੂੰ ਘੇਰਾ ਪਾਇਆ। ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਸਮਾਂ ਆਇਆ ਗੁਰਮੁਖੋ ਅੰਨ ਪਾਣੀ ਮੁੱਕ ਗਿਆ। ਸਾਡਾ ਇਤਿਹਾਸ ਕਹਿੰਦਾ ਇੰਨੀ ਪਾਣੀ ਦੀ ਕਿੱਲਤ ਆਈ ਚਾਰ ਸਿੱਖ ਪਾਣੀ ਲੈਣ ਜਾਂਦੇ ਸਨ ਦੋ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਸਨ ਦੋ ਪੀਣ ਜੋਗਾ ਪਾਣੀ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਸਨ। ਕਵੀ ਸੈਨਾਪਤ ਲਿਖਦਾ ਚਾਰ ਸਿੰਘ ਪਾਣੀ ਕੋ ਜਾਵੇਂ ਦੋ ਜੂਝੇ ਦੋ ਪਾਣੀ ਲਿਆਵੇਂ ਆਟਾ ਦਾਣਾ ਮੁੱਕ ਗਿਆ। ਉੱਥੇ ਪਹਾੜੀ ਵੀ ਇਹ ਵੀ ਅੱਕ ਗਏ ਸਨ ਵੀ ਕਿੰਨਾ ਸਮਾਂ ਅਸੀਂ ਬਹਿ ਸਕਾਂਗੇ। ਗੁਰਮੁਖੋ ਇਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਆਨੰਦਗੜ੍ਹ ਦੇ ਕਿਲੇ ਨੂੰ ਛੱਡ ਦਿਓ। ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਨਹੀਂ। ਕਈ ਸਿੱਖਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਮਹਾਰਾਜ ਅਗਲੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਰਾਹ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਛੱਡ ਦਈਏ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਦੇਖ ਲਓ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਵਹੀਰ ਬਣਾਇਆ ਪੁਰਾਣੀਆਂ ਖੱਡੀਆਂ ਮਰੇ ਪਸ਼ੂਆਂ ਦੀਆਂ ਖੱਡੀਆਂ ਪੁਰਾਣੇ ਕੱਪੜੇ ਟੁੱਟੇ ਭਾਂਡੇ ਲੱਦ ਕੇ ਗੱਡਿਆਂ 'ਤੇ ਉੱਤੇ ਦਿਸ਼ਾਲੇ ਪਾ ਕੇ ਜਦੋਂ ਬਾਹਰ ਕੱਢੇ ਤਾਂ ਪਹਾੜੀਆਂ 'ਤੇ ਮੁਗਲਾਂ ਨੇ ਹਮਲਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ ਇਸ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਬਦਕਿਸਮਤੀ ਹੈ ਜਿਹਦਾ ਬਾਪੂ 29 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਤਿਲਕ ਜੰਜੂ ਲਈ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋ ਰਿਹਾ ਉਹ ਵੀ ਘੇਰੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋਏ ਸਨ। ਅਜਮੇਰ ਚੰਦ ਵਿੱਚ ਸੀ ਪਹਾੜੀ ਰਾਜੇ ਵਿੱਚ ਸਨ। ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਦੇਖ ਲਿਆ ਅਖੀਰ ਤੇ ਫਿਰ ਔਰੰਗਜ਼ੇਬ ਨੇ ਕਾਜ਼ੀ ਭੇਜਿਆ। ਮੈਂ ਇਹ ਇਕੱਲੀ ਹਿਸਟੋਰੀਕਲ ਆਨ ਵਿਦਵਾਨਾਂ ਦੀ ਨਹੀਂ ਜ਼ਫਰਨਾਮੇ ਦੇ ਆਧਾਰ 'ਤੇ ਕਿਉਂਕਿ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜ਼ਫਰਨਾਮੇ 'ਚ ਚਮਕੌਰ ਦੀ ਦਾਸਤਾਨ ਬਿਆਨ ਕਰਦੇ ਨੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦੌਰ ਉਹਦੀ ਚਿੱਠੀ 'ਤੇ ਕਸਮ ਦਾ ਦਿੰਦੇ। ਔਰੰਗਜ਼ੇਬ ਨੇ ਚਿੱਠੀ ਲਿਖੀ ਇਤਿਹਾਸ ਕਹਿੰਦਾ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਪਹਿਲੇ ਪੇਜ 'ਤੇ ਚਿੱਠੀ ਚਿਪਕਾ ਕੇ ਘੱਲੀ ਅਤੇ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਸਹੁੰ ਕਰਕੇ ਕਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਆਨੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਤਿਆਗ ਦਿਓ ਕੋਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ ਜਾਏਗਾ ਰਾਹ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏਗਾ। ਗੁਰਮੁਖੋ ਉਹ ਚਿੱਠੀ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਕੋਲ ਆਈ। ਸਿੱਖਾਂ ਨੇ ਵੀ ਕਿਹਾ ਮਹਾਰਾਜ ਖਿਮਾ ਕਰਦੇ ਆ ਜੀ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਕੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕਿਹਾ ਕੋਈ ਦਿਨ ਹੋਰ ਨਿਕਲ ਜਾਓ ਪਰ ਸਭ ਨੇ ਕਿਹਾ ਨਹੀਂ ਮਹਾਰਾਜ ਆਪਾਂ ਤਿਆਗ ਦਈਏ। 6 ਪੋਹ ਦੀ ਰਾਤ ਆਈ ਤੋਂ ਚੇਤੇ ਰੱਖਿਓ ਜਿੱਦਣ ਸੰਗਰਾਂਦ ਹੋਣੀ ਹੈ 6 ਪੋਹ ਦੀ ਦਿਨ ਇਹ ਫੈਸਲਾ ਹੋ ਗਿਆ ਅੱਜ ਅੱਧੀ ਰਾਤ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਸੀਂ ਆਨੰਦਗੜ੍ਹ ਦਾ ਕਿਲ੍ਹਾ ਤਿਆਗ ਦਿਆਂਗੇ। ਜਿੰਨਾ ਸਮਾਨ ਸੀ ਸਤਲੁਜ ਦੇ ਪ੍ਰਵਾਹ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਕੱਪੜਿਆਂ ਨੂੰ ਅੱਗ ਲਾ ਦਿੱਤੀ। 6 ਪੋਹ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਆਨੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਪੂਰੇ ਆਨੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਵਿੱਚ ਸਤਿਗੁਰੂ ਆਪ ਚੱਲ ਕੇ ਗਏ। ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਆਪ ਜੀ ਗੁਰਮੁਖੋ ਧਿਆਨ ਰੱਖਿਓ ਮੈਂ ਦੋਨੋਂ ਸਾਕੇ ਸਿਰਫ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤਰੀਕੇ ਹੀ ਸਾਂਝੀਆਂ ਕਰਕੇ ਜਾਣੀਆਂ ਨੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਕਿਤੇ ਕਿਸੇ ਕੋਨੇ 'ਚ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਦੇ ਲਾਲਾਂ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਹੋਵੇ
उस दिन बैठ के गुरु गुरु जरूर जप लिया जी। छे पोह नूं सतगुरु पूरे आनंदपुर साहिब विच घूमे, घूमे के अपने मुबारक चरण पाए। एक एक गली च गए, किले देखे। कल मैं तारागढ़ का किला देख के आया। आप जी दर्शन किते तारागढ़ के किले दे? जरूर जायो। गुरमुख उत्ते 500 ब्रह्म ग्यानियां नूं हजूर रोज प्रशादा छकाण जांदे हुंदे सन। उत्थे बोर्ड लिखिया वह गुरमुख सन जिहड़े सिर बंदगी करदे हुंदे सन। इह आनंदगढ़ दे किले दी रखवाली लई सन। चार किले, तारागढ़, लोहगढ़, होलगढ़ ते फतेहगढ़। पंजवां किला आनंदगढ़ है, केसगढ़ किला नहीं। आपां कहिंदे पंज किले, केसगढ़ गुरमुखो खिमा करियो, किला नहीं, केसगढ़ पहाड़ी है, बांझ तख्त बने है। किला विचकार आनंदगढ़ है, एक पासे होलगढ़ है, एक पासे तारागढ़ है, एक पासे लोहगढ़ है, इस पासे फतेहगढ़ है। चार किले आनंदगढ़ वल के हल्ला कोई करे तो उन्हां उत्ते निगरानी रखण वास्ते सतगुरु ने पूरे आनंदपुर साहिब विच मुबारक चरण पाए। चारा साहिबजादियां नाल, माता जी नाल सतगुरु शीशगंज वाली थां ते आए, जिदा मैं जिक्र कीता। इत्थे मत्था टेकिया, तुर लग्या। भाई गुरबख्श राय उदासी नूं कहा सी, चले खां इस पिता जी की शहादत वाले थड़े दे उत्ते तुसीं दीवा बत्ती करदे रहना। उन्हें कहा जी महाराज मैं करांगा, इत्थे तां हमला करके सब कुछ ढट जाएगा। हजूर ने कहा नहीं ढटेगा, समा आएगा इत्थे घर घर निशान झुलेगा, ये ढटेगा नहीं जी। हजूर मैं तुहाडे दर्शनां तो बिना नहीं रह सकदा। गुरबख्श उदासी का दूजा सवाल कल मैं अर्ज की, उन्हां दा दाड़ा लंबेरा सी। हजूर ने बड़े प्यारे हथ दाड़े नूं ला के कहा भाई गुरबख्श जी तुसीं सेवा करके बाणी पढ़ियो, इस दाड़े च नजर मारियो, मैं केसां विचों तुहानूं दिसांगा। यह इतिहास कहिंदा छे पोह की अद्धी रात नूं हजूर का काफिला तुरिया। गुरमुख कहना बहुत सुख है। निरंजन सिंह साथी लिखता है कि जदों किले चों निकले बाबा अजीत सिंह जी ने एक बारी नज़र घुमा के आनंदगढ़ का किला देखिया, पूरी आनंद नूं देखिया। भाई चौपा सिंह जिहड़े खड़ावे सन, जिन्हां दा रहत नाम है, उन्हां कहा साहिबजादन साहिब जी आप जी पिछा तक रहे हो। कहन लगे इस करके तक रहे हां कि जिंदगी का बहुत ही हिस्सा इस शहर दे विच निकलिया है, इन्हां गलियां च खेडे हां, पले हां। इत्थे पिता जी ने सीसां दित्तियां। भाई चौपा सिंह जी कहिंदे ने आपां वापस आवांगे। बाबा अजीत सिंह खामोश हो गए, क्योंकि जिस मंजिल वल वधदे पए ने वापस आनंदपुर नहीं आउणा, दादे दे कोल जाणा। गुरमुखो सारा परिवार छे पो च नोट करी, छे पो की रात को सत पो दिन चढ़ना है। हजूर निकलदे आनंदपुरी नूं छड़ के कीरतपुर साहब आउंदे आ। मैं देसी महीने लै जी अंग्रेजी ने, इत्थे फिर कीरतपुर गुरु हरगोबिंद साहब दे थां गुरु हर राय साहब की जगह ते पतालपुरी जिन्हों कहने, इत्थों फिर सतगुरु चलदे आ। सत पो का अमृत वेला सरसा दे कंडे हुंदा है। हुण इत्थे एक बेनती है, मैं कल भी कहा साडी हिस्टरी विच थां थां ते मतभेद ने। कोई सज्जन कहिंदे ने कि भाई जीवन सिंह जिहड़े ने सरहंद तो वैगुरू सरसा नदी तो पहला मत्थे च गोली वजी ते शहीद होए आ, पर कुछ इतिहास बोल के कहिंदा सरसा पार करके ज़्यादातर अंगरेटे वीरे ही मानदे आ चमकौर की गढ़ी भी शहीद होए आ, ते उन्हां दा बुंगा भी बनिया होया शहीदगंज। इत्थे सतगुरु ने भाई बाबा अजीत सिंह जी नूं ते भाई उदय सिंह नूं, भाई उदय सिंह कौन ने, भाई मनी सिंह दे बेटे ने, भाई बचित्र सिंह दे सक्के भाई ने। बाबा अजीत सिंह ते भाई उदय सिंह नूं कहता तुसीं काफिला पिछों दुश्मन चढ़ के आ रहा, रोको, आपां आसा की वार दा कीर्तन करना है। मैं तां कि इह गल चेते रखियो, साडे बंदे सियासत दी गल करदे आ, पंथ दी गल बहुत करदे आ, पर सवेरे उठ के कई बंदे जपजी साहब का पाठ भी नहीं करते। वो सिर्फ सियासी भुख है, याद रखियो। पिछों दुश्मन चढ़ के आ रहा, उत्तों मोले तार बरसात है, सीत पैंदी है, सामने सरसा ठाठा मार दीए। मेरे गुरदेव ने अमृत वेले रोक के आसा की वार का कीर्तन आप कीता है। निकल सकते सन अल्लाह यार खां जोगी लगता था सर पे वक्त आ गया आसा की वार का, साजों के जीरो बम का चढ़ाओ उतार का,
मनसा ता कलगी धर के बिले दिले बेकरार का मौका मिले तो भजन कर ले पर्वतगार का जब जी का जाप उस घड़ी करना जरूर था पढ़ के गुरु ग्रंथ को भरना जरूर था। सिखो बाणी तो टुट गए ते खत्म अजरा सी रौला पाने सिखी गई वो ता गई। कल मैं क्या सी ऊड़ा निकल गया ते बाणी गई जूड़ा निकल गया ते रहत गई क्योंकि आप गुरमुखी उड़ा ही पढ़ने है ना। इतो सतगुरु ने जदों फिर भोग पाया सरसा नदी पार की ए मेरे सतगुरु की आखिरी मिलनी से अपने छोटे लाला नाल ते अपनी मां दे नाल सरसा थोड़ा जा आप टिका बख्शो भी मेरी बेनती है क्योंकि मैं भी दो ढाई घंटे पहुंचना वापस मैं चाहना भी घट्टो घट एक एक सिर पंछी चाह इतों सतगुरु तुर तुरदे पिछों काफिला भी आ गया साहबजादे ते माता गुजरी जी एक पासे ने माता सुंदरी जी माता साहिब कौर जी एक पासे ने धन गुरु गोबिंद सिंह वड्डे साहबजादे पंज प्यारे ते होर जिहड़े गुरसिख ने वह सारे चमकौर वल नूं जांदे पए आ। इत्थे रस्ते च की होया आप नूं पता होवे जदों आपां रोपड़ तों आनंदपुर साहिब जाने एक पिंड हुंदा मलकपुर पता लगा भी अगों पिंडां दे रंगड़ कट्ठे हो के हमला कर रहे आ। इत्थे फिर भाई बचित्तर सिंह हुणी जिन्हां दा जिक्र ढाडी साहिब कर रहे सन ये 200 सिंह कोई 200 कहिंदे ने उत्थे खलो के मुकाबला करन लग पए। ये मैं आप नूं बेनती करां भाई बचित्तर सिंह भी भाई मनी सिंह दे बेटे ने इन्हां दे तीन बेटे अगे चमकौर शहीद हुंदे ने उहनां दा जिक्र करना। इत्थों भाई बचित्तर सिंह लड़दे आ ये लड़दे लड़दे जिथे भट्ठा साहिब च गुरद्वारा है उहदा नाम कोटला निहंग खां है। सारा दिन सत पो याद रखो सत पो हजूर जूझदे आ रहे आ छे पो दी रात सारी जागे सत पो दा सारा दिन जूझदे आ कोटले निहंग खां के। भाई बचित्तर सिंह बहुत जख्मी हो गए कहिंदे ने उस वक्त हजूर नूं कोटला निहंग खां ने जीआं आख्या पिछों दुश्मन चढ़ के आ रहा है। भाई बचित्तर सिंह अत दे जख्मी सन कहिंदे उस वक्त हजूर ने कहा भाई बचित्तर सिंह की सेवा निहंग खां नूं क्या तुसी करो। निहंग खां भाई बचित्तर सिंह नूं अपने घर लै गया उन्हें अपने बेटे आलम खां नूं गुरु गोबिंद सिंह जी नाल सत पो की शाम ढली भेजिया चमकौर साहब के राह पाण वास्ते। मैं बेनती करा उन्नी देर नूं फौजी टुकड़ा आ गया ये सत पो की रात की गल कर रहे शाम की। उन्होंने निहंग खां नूं कहा तेरे कर गुरु गोबिंद सिंह जी ने वह कहिंदा नहीं महाराज तो चले गए सन। वो कहिंदे तेरे घर की तलाशी लैनी है सारे कमरियां की तलाशी ली गुरमुखो जिथे भाई बचित्तर सिंह जख्मी हालत सन उत्थे दरवाजा बंद सी ते उन्हें कहा दरवाजा खोलो फौजी टुकड़े दे ऑफिसर ने। कोटला निहंग खां कहिंदा है इत्थे मेरा धी ते जवाई सुते आ तुसी इज्जत मेरी देखो। अंदर मुमताज बीबी सी निहंग खां दी बेटी ते बचित्तर सिंह सी बचित्तर संघ उस रात चलाना कर गए शहीद हो गए। उस मुमताज ने 130 साल जी के गई क्या जांदा है उन्हें फिर दोबारा विआह नहीं सी कराया। बीबी मुमताज नू बहुत प्यार किया। सुनो थोड़ा जा हुण सत पो कहना बहुत सौखा जी साका हो गया अज जदों दिन आउंदे ने ना मैं अज तो शुरू करता मैं रोज सुनाना लाइव चलता हुंदा रोज सुनाना पर सच्ची तुहानूं दसां आंदरा मूंह आउंदियां ने गुरु गोबिंद सिंह दी गल करदे बड़ा कहना सौखा होए। इत्थे तां 2 घंटे रोटी ना मिले बंदे मर जांदे आ 6 पो लंगर थोड़ा छक के आए 6 पो दी रात निकले 7 पो दा दिन लड़दे जा रहे आ ते रस्ते दे विच कीमती मोती जिहड़े नूं शहीद हुंदे जा रहे आ। इधर 7 पो दी रात होई ते गुरु गोबिंद सिंह चमकौर चले गए 40 सिख 2 वड्डे पुत्र 5 प्यारे। ये जड़ी है जड़ी गढ़ी है ये 2 भरावां दी सी एक दा नाम कहिंदा जगत राय दूजे दा नाम रूपचंद भी कहिंदे आ। एक जगत राय दे नहीं सी रिहा रूपचंद कहिंदा देनी है जिहड़ा रूपचंद है उन्हां अपने हिस्से राहीं गढ़ी चवाड़ दित्ता। याद रखियो जिन्हें नहीं दित्ती उहदा परिवार दा नामो निशान कोई नहीं जिन्हें गढ़ी दित्ती रूपचंद दा परिवार अजे भी चमकौर साहिब रहिंदा है। शाम पै गई कोई प्रशादा पानी नहीं जी महाराज गढ़ी च प्रवेश कीते
जदों गढ़ी च गए सिखां कोल कड़ी थां घोड़े सन काठियां तों कपड़े लाए थले विछा दिते गुरु गोबिंद सिंह उस संध्या भी चमकौर की गढ़ी च रह राज साहिब का पाठ किया बाणी छड़ गए तो मर जाएंगे। मैं तुहानू इको बेनती करा जे प्रचार चाहते हो ना एक लहर आई आ सिखां नू बदल गई दूजी आई बदल गई पिंड पिंड विच संथिया पाठ शुरू करा दिओ गुरमुखो जिहड़ा गुरु कासे गुरु ग्रंथ साहिब दा पाठी बन जाएगा और दुनिया की कोई ताकत नहीं डुला सकेगी। जे किरती बंदा पाठ करेगा शब्द किते मैं कि ना वह जिउंदियां दी गल करने आ इह शब्द तां मरन तों वी थाथ नहीं छड्दा गुर का बचन बसै जी ना लै सो सतगुर प्यारा मेरे नाल कै जिथै किथै मैनू लै छड़ाई रह राज साहिब दा पाठ कीता गुरमुखो गढ़ी नूं बड़े ध्यान नाल देखिया। उस वक्त प्यारे भाई दया सिंह पुछदे ने महाराज कनेरा कै इन्नी नीज ला के देख दे अल्ला यार खां जोगी कहिंदा हजूर ने कहा प्यारे भाई दया सिंह जी नूं जिस खिते में हम कहते थे आना ये वही है कल लुट के जिस जगह से जाना ये वही है जिस जगह पे बच्चों को कटाना ये वही है मिट्टी कह देती है ठिकाना ये वही है। अज मैं उस ठिकाने ते आ गया। उस रात दो भरा सन जी मदन सिंह ते काठा सिंह इन्हां दोनों ने कहा हजूर जी अज किले दी गढ़ी दे दरवाजे दी पहरेदारी दी सेवा सानू दे दिओ। मैं आप नूं बेनती करा ये आखिरी रात सी गुरु गोबिंद सिंह जी ते वड्डे पुत्रां दी मिलाप दी तीन प्यारियां दी। मैं कई बार सोचना कुरबान जावां इहो जिहे गुरसिखां तों गुरमुखो इत्थे तां सक्के भरा मुसीबत वेले बहाना ला के भज जांदे आ ओए उहनां दा की रिश्ता है गुरु गोबिंद सिंह नाल सिर्फ एक सिखी दा रिश्ता मरन वास्ते तैयार ने पर पिछे भज के नहीं गए। जिहड़े रौला पाउंदे ने जात पात दा उहदे विच ज्यादा रंगरेटे ने छिंबे ने धोबी ने याद रखियो इस गल नूं मैं हालां मैं जात पात दे बिल्कुल बल खिलाफ हां एवें कौमे च ना जी असीं बहुत वड्डे सरदार हाँ सिखी तां उह बख्शिश है पिछला किसे दी जात कोई भी होवे जिन्हें अमृत की दात ले ली सिर्फ गुरु गोबिंद सिंह दा पुत्र ते माता साहिब कौर दा बेटा है। बेनती है ओ यारो मैं लफ्ज वरता गुरु कहिंदा मेरा बेटा ते पिंड च बैठा कहिंदा अधर्मी अधर्मियां दा गुरद्वारा है ओ कित्थों नवां शब्द लैंदा अधर्मियां दा गुरद्वारा। याद रखो गुरद्वारे धर्मियां दे हुंदे आ। इहदे तीन भरा आए सन नार खां गुलशेर खां ते ख्वाजा खिजर खां ते तिन्ने मच्छरे होए सब तो पहला गए सन। हुण आप नूं अर्ज करना सत पोह की रात बतीत हो गई करी जे छे पोह की रात छड्डिया सत पोह अमृत वेला कीता है सत पोह की रात हजूर ने चमकौर साहब बतीत कीती अठ पोह नूं दिन चढ़िया सवेरे उही नेम कोई चाह पानी जल पानी के थोड़ा छकाना थोड़ा सी चलो मैं चाह पानी चाह शब्द ते हुणी वरतने पए आ ना ए तुसी ना भाई काम सिंह नाभा जी दा चाह वाला चैप्टर पढ़े हो अपना मारतन जो पीना मैं भी हैगा वा सच्ची गल जे जो पढ़िया उदो उन्हें लिखिया कि किसे दिन ये गुरद्वारियां विच बड़ी प्रचलित हो जाएगी मारतन च लिखिया होया ते मेरे मन ने कहा मतलब उदो भाई साहब वाले वेले नहीं सी किसे ने कोई जल पानी छकाया सवेरे सूरज की टिक्की निकली इधरों सुनियो पहाड़ी राजे जिहड़े घेरा पा के बैठे सन सूबेदार वह उधरों दिल्ली तो फौज आ गई उन्हें शाही फौज कहिंदे सन। महाराज सवेरे उठे सूरज की टिक्की चढ़द्या सार उन्होंने सारे सिख इकट्ठे कर लए किले की ब्यौतबंदी किवें बनाई। याद रखो तीन पासे ने ना जी एक पासा दरवाजे वाला है हजूर ने पहली तकरीर दित्ती खालसा जी ये अज कच्ची गढ़ी किले खालसे का घर है जे अज बहादुरी नाल जूझ के लड़ोगे ते तुहानू दुनिया च कदी कोई खत्म नहीं कर सकेगा जे अज कमजोरी दिखा दित्ती ते थां किते रहल नूं मिलनी नहीं। इन्ने एक शब्द कहे उस वक्त कहिंदे ने प्यारे भाई हिम्मत सिंह जी उठे उन्होंने कहा सतगुरु एक गढ़ी कच्ची नहीं एक सिखां दी पक्की ठार है जिन्नी देर तक जिउंदे आ दुश्मन नूं इहदे विच पैर नहीं पाउण देंगे। संत राम उदासी जी ने लिखिया इस कच्ची चमकौर की गढ़ी मूहरे किला दिल्ली का असी चुका देंगे
झोरा करी ना किले आनंदपुर का कुली कुली नू किला बना दिया। इस कच्ची चमकौर की घड़ी मोहरे किला दिल्ली का असी झुका देंगे। झोरा करी ना किले आनंदपुर का कुली कुली नू किला बना देंगे। माछीवाड़े दे सत्थर विचों असी उठांगे चंडी दी वार बन के। जिन्ना कंडिया ना दिता सौण तेनू छांग देंगे खंडे दी तार बन के। हजूर सच्चे पातशाह महाराज ये संत राम उदासी दियां सत्रां ने जी। हजूर ने सवेरे फिर किवें तकड़ाई की थी? थोड़ा ध्यान न सुनियो। गड़ी दे चार पासे ने ना हरू जी ने कहा अठ अठ सिंह तीन बाहियां ते लग जाओ अठू तै चौबी। जेड़ा मेन कवाड़ है उहदे विच दो ते दोनां दे पिछे चार चार होर। इहदा मतलब हो गया अठां पासे अठू तै चौबी ओ ते उस तो बाद अठ ते दो दस अगे इहदा चौंती बंदे खड़ाते। गुरु गोबिंद सिंह विच ने इधर सूरज चढ़िया। महाराज ने जफरनामे च मैं थोड़ा जिहा हुण तुहानूं ये नहीं कि आपां कोई ये विखाण आया फारसी फूरसी बोलना। मैं हाँ मैं यतन कर रहे हैं भी परशियन पढ़न तो बिना नहीं व्याख्या हो सकती। हुण जफरनामे विच पहले जिहड़े शेर ने वाहिगुरु की सिफत दे जिथों दास्तां शुरू हुंदी उत्थे महाराज कहिंदे मरा ऐत बारे बरी कसम नेस्त के एजद गवां अस्त यजदा यकेस्त। पंजाबी च असीं कर रहे हैं मरा ऐत बारी बरी कसम नेस्त के एज दवाज अस्त गज यजदा यकेस्त। औरंगजेब तेरी चुक्की कोई सौ ते कोई भरोसा नहीं क्योंकि तू अल्लाह दा वास्ता पा के सौ खादी। अल्लाह इस गल दा गवाह। मेरे मन च भी आया सी भी किसे मैनू कहा भी किला को छड़ दिता। याद रखियो गुरु जी धर्म धर्म दे प्रचार लई आए ने। धर्म हेत गुरुदेव पठाए। जिस दिन तिलक ते जन्यू ने धर्म दा वास्ता पाया उस दिन पिता जी तोर दिते। जिस दिन कुरान दी सौ चंकी चेते रखी उस दिन गुरु ने किला त्याग दिता क्योंकि धर्म दी सौ चुकी है। मरा ऐतबारी बरी कसम नेस्त के एजद गवाह अस्त यजदा यकेस्त। ना कतरा मरा इतबारे बरोस्त कतरा थोड़ा जिन्ना कहने रती जिन्ना भी तेरी सौ ते भरोसा नहीं के बख्शी वा दीवा हमा किसब गोस्त। तेरे वजीर सूबेदार ते सेनापति सारे मकारी ते झूठे ने। अगे फिर गुरु गोबिंद सिंह एक जिक्र कर दिया मैं क्यों कृपान चुकी। ये सारे नु एक शेर चेते है के पेमा शिकन बेदरंग आमदंद मैं तेगो तीरो तुफंग आमदंद बा लाचार की दर म्या आमदंद बा तदबीर तीरो कमा आमदंद। उस तो बाद चूकार आज खमा हील ते दर गुजश्त हलाल अस्ते बुरद ने बा शमशीर दस्त। महाराज कहने जग मैं क्यों कृपान चुकी से कहने सारे गिलिया तो पानी तक गया। नहीं महाराज कहने जदों बंदा धर्म की सहु चुके अपने ग्रंथ से सहु चुके मुकर जाए उन्होंने फिर कृपान न सोध देना चाहिए क्योंकि धर्म उत्थे अगे जाना है। गुरमुख सूर्य चढ़िया इधर नार खां मलेरकोट लिया इहदा भरा ख्वाजा खिजर खां जिन्हों महाराज ने मरदूद लिखिया जफरनामे च। मरदूद का अर्थ हुंदा नमर्द याद रखियो। तीसरा गुलशेर खां नार खां आउंदियां सर दबका मारिया वजीर खां नूं। इन्ने महीने हो गए जेठ तो लैके पोह तक एक तुहाडे तो बंदा नहीं पकड़िया गया। उन्हें सतगुरु थोड़ा कहना एक नहीं पकड़िया गया। इको दम कहिंदा लियाओ पौड़ी स्यापा पाई बैठे मैं जौंदे नूं गलमियों पकड़ के लिआउणा। महाराज जफरनामे च कहिंदे आ तुरिया आ रिहा नार खां। ओ जदों हजूर दे नेड़े आया उन्हें ललकारा मारिया पौड़ी तां की लाणी सी। गुरु गोबिंद सिंह जी कहिंदे ने शुरुआत मैं तीर तो कीती जदों ललकारा मार के कहा मैं तैनूं पकड़न आया। हजूर ने पत्थे चो तीर कढ़िया इन्ने जोर नाल तंदी खिच के छड्या। याद रखो नार खां दी खोपड़ी उड़ा के रख दित्ती। ये थले डिगया। हजूर ने कहा चुदीदम के नाहर बयामद बजंग। ये जफरनामा चुदीदम मैं देखिया अखा नाल के नाहर बयामद बजंग बा यके तीर। कहन लगे एक तीर मैं चलाया एक तीर चाशी दे यके मन तीर बेदरंग। एक तीर मैं को जा स्वाद चखाया जमीन ते डिग पिया। जदों नाहर खां डिगया इहदा भरा ये सारे मलेरकोटलिए चाहते सन भी मैडल सानू ही मिलन। ये तिने भराई तुरे सन चंबले बड़े सन। नार खां की खोपड़ी उड़ा दी।
आ जरा ख्वाजा खिजर है जिन्हों महाराज ने महमूद की लिखे आ मरदूद जो एक डिगा ये गुरमुख सची तुम दसा कंध की ओर लैके निकल गया। महाराज जी ने कहा दरेगा के आ ख्वाजा मरदूद साया ए दीवार नियामत बा मादा बा मरदा ने बार कहने ख्वाजा खिजर आया पर मरदा की तरह नहीं आया सिर लका के उड़ के निकल गया। हजूर कहने अफसोस दरेगा अगर रूवे आदीद में बा यक तीर लाचार बख्शीद में एक बारी मैं दिस पैंदा मैं एक तीर नाल इहनू फुंड के रख देना सी। याद रखियो चिट्ठी बादशाह नू लिखी जा रही है जिहदे जरनैल मारे ये नहीं कहा मैं नहीं मारिया कहन लगे नहर खां मैं मारिया ख्वाजा खिजर बच गया जिहड़ा गुलशेर आया ये भज्जा आया मारने एक तीर मारिया जख्मी होके भज गया पिछा में। जो बंदे अपने मरदे दिसे फिर इको दम इन्होंने गढ़ी ते हमला किया। अज दे तरीक अज दे दिनां मुताबक तुसी 10 बजे कह लो पूरा हजूम गढ़ी वल वध्या। हजूर ने फिर पांच पांच दे दशे दशे तोरने शुरू कर दिते दरवाजा खोलते ने सिख उतरते ने मीलां तक लड़ाई सी 10 लाख का जिक्र गुरु गोबिंद सिंह जी ने किया कालियां वर्दियां पाइया पांच पांच दे चीर के निकल गए 17 सिंह शहीद हो गए। उधर सूरज ए दोपहर तपन लग पई सियाली दिहाड़ी छोटी सी बाबा अजीत सिंह पिता जी कोल खलोते सन प्यारे भाई दया सिंह कहने हजूर एक बेनती है जी दसो कहन लगे आप जी बहुत कीमती तुहाडे वर्गा कोई नहीं साडा कोल साडे रब जो शब्द वरतो अपने पुत्र ते तुसी किसे महफूज जगह चले जाओ किसे तरीके नाल बचा के इहदा अर्थ कमजोरी नहीं सिख दी गुरु प्रति अपनी आस्था है असी मर जाइए गुरु जी नूं कुछ ना होवे इन्ना शब्द कहा सी हजूर ने इको गल कही दया सिंह प्यारे भाई दया सिंह केड़े पुत्रां दी गल हजूर बाबा अजीत सिंह साहब जुझार सिंह बारे हजूर ने मोढ़े ते हथ रख के मैं पुत्रां ते सिखां विच कदी फर्क नहीं जाणिया कि तुसी मेरे पुत नहीं। याद रखियो इत्थे केड़ा पुत नूं अगे मरवाण वाला होए पुत्तां नूं तां लोकी बचा के बाद वजीरियां दवांदे आ। हजूर ने कहा तुसी मेरे पुत नहीं बाबा अजीत सिंह सुन दी देर सी सामने आ गए पिता जी इजाजत दिओ। गुरमुखो हजूर ने अपने हथी तैयार किया तैयार करके नाल पांच सिंघां दा जत्था भेजिया तुरन लग्या गल के बेटा मैं 22 साल दी उम्र च पहली जंग लड़ी सी पंगाणी दी। याद रखियो जिद्दन महाराज पंगाणी दा जुद्ध जित के आए ते शाम नूं खबर मिली घर साहिबजादा जी दा जन्म होया मैं जित के आया सी ते तेरा नाम उदन अजीत रखिया सी तेरा नाम अजीत है मौत नूं वर लई मौत नूं जित लई पर दुश्मन ना तेनूं जित सके। कहने पिता जी वल वेख के कहन लगे नाम का अजीत हूं जीता ना जाऊंगा जीता तो खैर हार के जीता ना आऊंगा। बाबा अजीत सिंह तुरदे आ 8 पो दी दोपहर हो चुकी है हजूर ममटी ते अटारी ते खलो जांदे आ पुत्तर नूं जूझदिया देखदे आ। कवि सैनापत गुरु जी दा हजूरी कवि कहे उन्हें कोई साल बाद ग्रंथ लिखे श्री गुरु शोभा उहदे च कहिंदा साहिबजादा जी ने तलवार चलाई उन्होंने नेजे नाल लोक परो दिते हजूर अपने तीर की छां थले ले जांदे पए आ। गुरमुखो कलगी झुल दी भीड़ चो निकलदी पई है आवाज आई है गुरु गोबिंद सिंह दा फरजंद है बेटा है तीर मोगे जो शस्त्र हम चलाए गुरमुखो इको दम सीने ते वार होए बाबा जी सिंह दे तड़ा तड़ तीरां नाल परोता गया सीना। मैं कहना उन्हें बस नहीं कीती होनी जदों तीर वजे बाबा जी जमीन ते डिगे खून नाल भिजे सन हजूर ने देख लिया भी पुत्र डिग पिया है ते गड़ी चो आवाज दित्ती शाबाश पिसर खूब दलेरी से लड़े हो हाँ क्यों ना हो गोबिंद के फरजंद बड़े हो। वाह मेरे पुत शाबाश तेरे। गुरमुखो उधर सूरज ढल लगा उधर बाबा जुझार सिंह जी 14 साल की उम्र कहिंदा इतिहास
14 15 ले लो, सामने आ गए। पिता जी मैनू इजाजत बख्शो, हुण तुसी देखो गुरमुखो सुनाना बड़ा सौखा है, ये कोई सीरियल थोड़ा है। याद रखियो ये उस गुरु गोबिंद सिंह दा खून है जिहड़ा तुहाडियां रगां विच चलदा पिया है। जे अजे भी सिखां नूं तरले मारने पैणे, अमृत छक लो, नशा छड दे, होए मैनू बख्श दिओ, मैं लफ्ज बड़ा माड़ा कहण लगा, सानूं ते नरकां विच वी टोही नहीं मिलनी। एडे वड्डे पैगंबर दे अहसान नूं भुल गए सी, वो तो भुले आपां वी भुले। जदों साहिबजादा जी सामने आए, पिता जी इजाजत दिओ, मैं कहना सिखां दे किरदे किवें की सोचदे होणगे महाराज। हजूर ने कदम घुट के सीने नाल लाया, कहन लगे पुत मैनू आस सी मैनू आवाज नहीं मारनी पैगी। बाबा जी कहिंदे ने भाई से बिछड़ कर हमें जीना नहीं आता, खाना नहीं पीना नहीं सोना नहीं भाता। हजूर ने क्या हमने ही कहा था बाप को जान दी जाए धर्म पर, लोग कहते हैं अब आपको जान दी जाए धर्म पर। कल मैं उत्थे बेनती की, मैं क्या 9 साल दे सन ते पिता जी नूं क्या जाओ ते पिता दा सीस अपने हाथ दोवां हथां दीआं तलीआं ते रखिआ, अज 39 साल दा पिता बन गया ते पुत्रां नूं तोरदा पिआ है। हजूर ने कहा बेटा जाओ, ये तो शीतल साहब ने गल लिखी है जी, सोहन सिंह जी शीतल ढाडी साहब, वो कहिंदे आ मत्था चुम के जुझारदा, कहिंदे ने पुत मैं तैनू आवाज मार के बुलांदा ते शायद कौम च कमजोरी हुंदी, तू बिना बुलाया आ है, जदों भी पंथ ते भीड़ा पैगी तेरी उम्र दे नौजवान सिख बिना बुलाया धर्म जुझ विच जूझन करनगे। इस तरह होया है जी, इस तरह होया। कहिंदे ने उधर सूरी ढल लगा, इधर हजूर ने सिंह तैयार किते, जदों पुत्र नूं तोरन लगे बड़ा करना रस भरिया अल्लाह यार खां जोगी ने। हजूर कहिंदे बेटा लो आओ तन पाक पे हथियार सजा दें, छोटी सी कमान नन्नी सी तलवार सजा दें, तैयार कर दें। कहिंदे हम देते हैं खंजर, उर्दू दे शब्द ने, हम देते हैं खंजर इसे शमशीर समझना, नेजों की जगह दादा का तुम तीर समझना, जितने मरे इनसे उन्हें बेपीर समझना, जख्म आए तो रोना नहीं दलगीर समझना। जब तीर कलेजे में लगे, वाहिगुरु एदा केड़ा लबेगा जी ऐसा, जब तीर कलेजे में लगे सी नहीं करना, उफ मुंह से मेरी जान कभी नहीं उचरना। जदों तुरे प्यार कीता जी, साहिबजादा जी ने मत्था टेकिया, सतगुरां ने कुट के सीने नाल लाया, मत्था चुम के गढ़ी तक तुर लगे। कह लगे जुझार सिंह जी, बेटा जुझार सिंह जी, जी सतगुरु। कहन लगे मेरी एक इच्छा है जी, दसो। कहने पूरी करियो, मेरी नजर सामने रहो, जदों तेरे सीने च बरशी वजे मैं तेनू शहीद हुंदिया देखना चाहना। ख्वाहिश है कि तुम्हें तेग चलाते हुए देखे, हम आंख से तुम्हें बरशी खाते हुए देखे। मैं तुहानूं फिर बेनती करा, केवल इमोशनल करन लई नहीं, ये दिन जिहड़े आउण वाले ने ये वो दिन ने जिहड़ा सिख दा रोम रोम गुरु गोबिंद सिंह दे शुकर च जुड़ जाए। प्यारे नाल सिंह है बाबा जुझार सिंह जी उतरे, कहिंदे सच्ची मुच्ची दुश्मन विच भाजड़ां पा दित्तियां, निक्का जिहा तीर सन कमान सी छोटी, चलांदे विचरदे होए अखीर ते सच ए वे जदों तीर मुक गए तलवार नाल, सच्ची मुची फिर बाबा जुझार सिंह जी नूं नागनी मारी, सीने दियां आंदरां बाहर रह के आ गए। हजूर तो देख रहे सन, महाराज ने देखिया कि पुत नूं वज रहा नागनी, वह एको जी टेढ़ी सी दोबारा खिंची जिवें अणियां ने, अंदरां बाहर आईयां जमीन ते डिगे। गुरु गोबिंद सिंह गढ़ी चो बोले पराई अमान क्यों रखी है, दित्ती हूं सुख होए। जकारा बुलाया महाराज जी ने, थले उतर आए। इत्थे एक लफ्ज सारे वरतने आ, वह असल च गुरमुखो शीतल साहिब दा। मैं अक्सर कहना कथा च किसे राइटर नूं किसे नूं पढ़िया होवे उहदे नां दा जिक्र जरूर करो, क्योंकि उहने बड़ी मेहनत कीती हुंदी।
जो साहबजादा जी शहीद हो गए सिख चुप करके खामोश उत्थे फिर लिखते ने सीतल साहब सिखां वल देख के महाराज की कहिंदे आ हस शहीदी पा गया जद लाल छुटेरा अखां सामे हो गया ओ बेरा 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 समझ गया ना टुकड़े टुकड़े हस शहीदी पा गया जद लाल छुटेरा अखां सामे हो गया ओ बेरा बेरा उंगल ला के लै गया उन वीर वडेरा जोड़ी जोड़ी हो गया परिवार बथेरा हाथ बन बोले सतगुरु वाह भाणा तेरा तेरा तुझको सौंप के क्या लाग है मेरा अगे कहिंदे ने कि पंथ वसे मैं उजड़ा ये शब्द उन्हां दे ने पंथ वसे मैं उजड़ा मन चौक नेरा होवां तेथों सुरखरू प्रण पालू चेरा सीतल साहब कहिंदे वाह वाह गोबिंद सिंह वाह तेरा जेरा वाह वाह गोबिंद सिंह वाह तेरा जेरा गुरमुखो अठ पोह दी शाम पै गई जंग समाप्त हो गई रहिराज साहब का पाठ है याद रखियो छे पोह दे तुरिया कोई शकिया नहीं सारा दिन जूझे देखो जब मर्द अगंबड़ा जदों मैं भाई साहब नूं पढ़ने वह प्रगट्यो मर्द अगंबड़ा वरियाम अकेले दर्थ की ने अकेले दर्थ एक दो तीन नहीं अकेले का अर्थ है गुरु गोबिंद सिंह सिर्फ वरियाम मर्द अकेला है जिदे वर्गा ना कोई सी ते ना कोई होवेगा अकेले दे अर्थ बहुत गहरे ने सोदर रह राज साहब का पाठ होया सिख बैराग सन चलो भावें जिन्नी मर्जी युरत होवे मन तो पसीजद है ना गुरु दे लाल किवें शहीद किते पर इस नूं कमजोरी नाल नहीं समझना हजूर ने कहा सवेरे असी आप उतरांगे मैदाने जंग च सवेरे असी उतरांगे उस वक्त दो प्यारे रह गए सन प्यारे भाई दया सिंह प्यारे भाई धर्म सिंह भाई मान सिंह भाई संत सिंह भाई संगत सिंह जेडे शहीद हो याद रखियो मैं ज्यादा गिनती ते नहीं फिर कभी समा मिलेगा मेरी इच्छा मैं एक एक सिंह का जिक्र करांगा जिंदगी का समा थोड़ा है गुरु बड़ा वड्डा है सच्ची मुची सिखी की व्याख्या लई तां बाबा जी 5-10 साल कट्ठे चाहिए ते पिछली मैमोरी सारी चेते होनी चाहिए एड्डी वड्डी गल कर ली भाई मनी सिंह दे तीन पुत्र इत्थे शहीद होए भाई अजब सिंह भाई अजैब सिंह भाई अनक सिंह भाई मनी सिंह दा भरा शहीद होया भाई दान सिंह बहुत घट लोगों नूं पता होना है भाई मक्खण शाह लुबाणे दा बेटा भाई जवंद सिंह इत्थे शहीद होया है जिन्हें गुरु प्रगट किया भाई जवंद सिंह शहीद होए जिस पंडित कृपा राम दत्त ने मैं कल भी कहा क्या सी साडा जनेऊ खतरे च अमृत छक के कृपा सिंह बने चमकौर दी गढ़ी च भाई कृपा सिंह शहीद होया है भाई संत सिंह शहीद होए भाई संगत सिंह शहीद होए मैं बेनती करा भाई मदन सिंह भाई काठा सिंह शहीद होए हजूर ने कहा सवेरे असी उतरांगे खालसा जी ने कहा नहीं सतगुरु ये काम ना करो तुसी करतार सिंह बलगण कहिंदा है कविता च उह कहिंदा गुरु गोबिंद सिंह महाराज नूं कहिंदे तुसी चले जाओ असी बच गए असी कुछ नहीं सवारना जे तुसी शहीद हो गए तो पंथ बचना कोई नहीं साडे वर्गे होर पैदा कर सकने तेरे वर्गा नहीं कोई पैदा कर सकता फिर पंजां नूं मनो चा ना मनो पंजां नूं उत्थे गुरियाई दित्ती है उंज वैसे कहा जांदा गुरमता कीता भावना वाली संस्थावां कहिंदियां ने बेनती की जा सकदी है पर एक गल चेते रखियो ते पंजां दी महानता दित्ती जिहड़ा पंजां नूं अज सिखां ने मजाक बना के रख दिया असी मरे भी तां वा गुस्सा ना करियो जे कोई सियासी बंदा बैठा होया मैं करी कहा सी अपनियां कलां बाजियां खेडो जाके चंडीगढ़ दिल्ली च तख्तां उत्ते मत बेईमानी करो जिद्दन ओहदी नदर पट्ठी हो गई ते भिखारी बना के रख दिंदा हुंदा इस सच्चाई नूं चाहे जथेदार होवे चाहे पिंदरपाल सिंह होवे कोई होवे गुरु मौका दिंदा बंदिया तू बंदा बन अपने दायरे च रहो जदों ये चैलेंज करदा ना गुरु नूं फिर गुरु कहिंदा मैं तैनूं दसां मैं की चीज हुंदा इस सच्चाई नूं आपां मन्नीए इह कहांगे वी अज चार बंदे नाराज़ हो जाणगे नहीं पर मैं तुहानूं फिर भी तुसीं कहोगे फिर तुसीं कमेटी कथा कर दिओ याद रखियो कमेटी किसे बाप दी नहीं सिखां दे खून दी बणी है मैं तां मरदे दम तक कथा करूंगा उत्थे इह साडे मेरे खुद मेरा दादे दा सक्का ताए दा पुत्तर तेजा सिंह चूड़काणा
हिस्ट्री पढ़ के देखो जिदन संधा नु महंता नु बाहर कढ़िया दरबार साहब तो बापू साडा वेस सी। मैं ये नहीं कला मेरा बापू, यह सारे सिखां दी है जी, लक्ष्मण सिंह दे खून विचों बनी है। इस करके मैं फिर बेनती करांगा बंदे बदल दियो, जथेबंदी ना तोड़ो नहीं तो रुल जाएंगे। मैं सियासी नहीं कोई बोल रहा पर सच्चाई है वे। पंजा नू गुरु जी ने बड़ी महानता दी, अज भी गुरमुख प्यारे कहने किसी का कोई काम ना सरदा होवे, अमृत वेले रहतवान पंज सिंह लिया के केसी इनान किया होवे, जपजी साहब का पाठ करके देग बना के अरदास करो, पंजा दी गुरु कदी नहीं मोड़दा हुंदा, पंजा च गुरु वरतदा। उत्थे उन्हें कहा नहीं तुसी सानू हक हकूक केसगढ़ दे चुके हो अमर छक के, तुहानू गढ़ी छड़नी पएगी। हजूर ने कहा वेखो इत्थे भी जिथों जिथे मेरा प्रीतम लंघ गया बस बहुत कुछ दे गया। कहन लगे छड़ांगा तुहाडा हुक्म, तुहाडा गुरमता स्वीकार, पर मैं चुप करके नहीं जाना, मैं ताड़ी मार के निकलांगा। गुरमुख उत्थे फिर भाई संगत सिंह जी नू कलगी दित्ती गई। कोई भाई संत सिंह कहिंदे भाई संगत सिंह, असीं सारे कथा वाले यही कहने कि भाई साहब का फेस मिलता सी, फेस में वह गुरमुख की गल करने आ, फेस तो सके भरावां दे मिलदे, एक दूजे की लत्त बन देंदे, गोलियां मारदे भरा भरावां नू। संगत सिंह जी का कला फेस नहीं सी मिलता, वह अंदरों गुरु गोबिंद सिंह ने मिलिया होया सी। हों खालसे का खालसा मेरो, ओत पोत सागर बंदेरो, आत्म राजे जानगी सो है खालस देव, प्रभ में मोह में तास में रंचक नाही भेद। संगत सिंह जी अंदरों मिले ने, केड़ा माई दा लाल है जेड़ा कहे मैं तुसी चले जो मैं कल नू मर जावां। भाई संगत सिंह जी नू कलगी दित्ती। हजूर तीन सिख भाई सह भाई दया सिंह जी, भाई धर्म सिंह ते भाई मान सिंह, तीन सिख अठ पो दी एक पैर रात रही निकल गई है, छकिया कुछ नहीं। तिन्हां नू क्या ताड़ी मारनी है, फारसी शब्द वरते ने पेरे पीरे खिंद मेर वध, पीरे खिंद मेर वध पंजाबी च कहिंदा खिंद दा पीर जा रहा है। महाराज गड़ी चो निकलदे आ, साडे पांधी ननकाणवी साहब एक राइटर होए ने शायद कितने पढ़िया होवे किसी ने, ये पोइट्री भी बहुत सोहनी लिखदे सन, कहिंदे हजूर ने गड़ी वल देख के क्या रखी सांभ के गड़िए चमकौर दिए, इत्थे लाडले मेरे शहीद सुते, मोए होए भी जो मुस्कुराउंदे ने इत्थे मेरे ने वो मुरीद सुते, रखी सांभ के गड़िए चमकौर दिए, इत्थे लाडले मेरे शहीद सुते, मोए होए भी जो मुस्कुराउंदे ने इत्थे मेरे ने वो मुरीद सुते, आउण वाला इतिहास ना कहे मैनू मैं सिख शहीद करा चलिया, मैनू भौंदी दिलदारी है खालसे दी कोल अजीत जुझार बिठा चलिया। महाराज इथों निकल दिया ताड़ी मार के, ताड़ी साहब गुरुद्वारा है, गुरमुखो अठ पो दी सारी रात महाराज चलते हैं, जोड़ा ला दिता है, कंडिया नाल भरे पए ने पैर चरण, लीरो लीर जामा हो गया। महाराज माछी वाले पहुंचते हैं, आप जी आयो असी 16, 17, 18 ते 19 जरा हर साल करने हैं जी, 16 नू चमकौर साहब, 17 नू माछीवाड़े, 18 नू फतेहगढ़ साहब, ते 19 नू ज्योति स्वरूप। तुहानू पता होना हर साल करने, उहदा भी एक कारण सी, एक एक सज्जन ने चिट्ठी लिखी सी लहू नाल चमकौर साहब तो, लहू नाल चिट्ठी लिखी इन्ने लिखिया सी, गुरु गोबिंद भिंदरपाल सिंह, गुरु गोबिंद सिंह दे पुत्रां दे खून दा वास्ता एक वारी कथा सानू जरूर सुना जाएगा। उस दिन तो बाद बड़ी वड्डी बख्शिश की, हुण तां काबले बन गए ना जी। मैं बेनती करा हजूर माछीवाड़े आ गए, जंड थले बाँच गए, असीं कहिंदे टिंड दा सराहना कीता, टिंड कित्थों आई, पहला सतगुरु खूह ते गए, उत्थे सतगुरां ने टिंड खोली ते जल छकिया, उस टिंड नूं लियांदा ते कमर कस्से दे उत्तर अजकल दे शब्द पतला जिहा दुपट्टा हुंदा सी महाराज दे कमर कस्से दे उत्ते ना पतला दुपट्टा हुंदा सी, उहनूं खोलिया ते सतगुरां ने कमर कस्सा खोल के टिंड लपेट ली ते उह जिहड़ा पतला दुपट्टा सी अपने चेहरे दे उत्ते दे लिया। इत्थे महाराज जंगल च लेट गए। मैं यूं कहां कि जंड थले पए आ,
पर जिहड़ा जफरनामे दा शेर है इत्थों दी व्याख्या करदा ना साजो ना बाजो ना फौजो ना फर्श खुदावंद बख्शंदा ऐशो अर्श। फिर सुनो आपां रिपीट कर लगे हां, छे पो ते सत पो दी जिहड़ी रात सी उस दिन किला छड्डिया, सत पो अमृत वेला सरसा दे किनारे कीता, सत पो सारा दिन लड़दे रहे, सत पो दी शाम नूं हजूर चमकौर साहब आए, अठ पो नूं सारा दिन जंग होई, नौ पो तक सतगुरु जी रातों रात चलदे माछीवाड़े दे जंगल च पहुंच जांदे। हुण थोड़ा जिहा दूजे पासे चलीए, साहिबजादे सत पो नूं छोटे साहिबजादे ते माता जी विछड़ गए, सत पो नूं उहनां नूं कुम्मा माशकी अपनी घर लै जांदा है झौंपड़ी च, कई उहनूं कीमा लिखदे आ, ਉਹ ਆਪਣੇ ਘਰ ਲੈ ਜਾਂਦਾ। ਉੱਥੇ ਨੇੜੇ ਇੱਕ ਬ੍ਰਾਹਮਣੀ ਹੈ ਬੜੀ ਭਾਵਨਾ ਵਾਲੀ, ਉਹਦਾ ਨਾਂ ਲਛਮੀ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਘਰ ਸੁਨੇਹਾ ਦਿੰਦਾ। ਇਹ ਮੁਸਲਮਾਨ ਸੀ ਜਾਂ ਇਹਦੇ ਕੋਲ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕੁਛ, ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਤੂੰ ਇੱਕ ਕੰਮ ਕਰ, ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਦੇ ਛੋਟੇ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦੇ ਅਤੇ ਮਾਂ ਜੀ ਆਏ ਨੇ, ਤੂੰ ਰੋਟੀ ਛਕਾ ਦੇ। ਉਹ ਫਿਰ ਲਛਮੀ ਬ੍ਰਾਹਮਣੀ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦਾ ਤਿਆਰ ਕਰਕੇ ਲਿਆਉਂਦੀ, ਸੁੱਕੀ ਜਿਹੀ ਰੋਟੀ ਦਾਲ, ਅਤੇ ਮਾਤਾ ਜੀ ਉੱਥੇ ਆਪਣੇ ਹੱਥ ਦੀਆਂ ਚੂੜੀਆਂ ਲਾ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਦਿੰਦੇ ਲਛਮੀ ਨੂੰ। ਇਹ ਇਤਿਹਾਸ ਹੈ ਜਿਹਨੂੰ ਚਲਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ, ਉਹ ਦਿੰਦੇ ਆ। ਅੱਜ ਪਹਿਲਾ ਦਿਨ ਹੈ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਿਆਂ ਦਾ ਜ਼ਮੀਨ 'ਤੇ ਬਹਿਣਾ ਅਤੇ ਸੁੱਕਾ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦਾ ਛਕਣਾ। ਅੱਜ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮਹਿਲਾਂ ਵਿੱਚ ਸਨ, ਅੱਜ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਿੱਖ ਘੋੜੇ ਬਣ ਕੇ ਝੂਟੇ ਦਿੰਦੇ ਸਨ, ਅੱਜ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮੱਥਾ ਚੁੰਮਦਾ ਸੀ ਸੋਟੇ ਲਾ ਲਾਂਦੇ। ਉੱਥੇ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦਾ ਛਕਿਆ, ਇੱਥੇ ਫਿਰ ਗੰਗੂ ਮਿਲਦਾ। ਹੁਣ ਭਾਵਾਂ ਕਿ ਕਈ ਦੋ ਸ਼ਬਦ ਹੋਰ ਵੀ ਵਰਦਿਆ ਮਸੰਦਾਂ ਦੇ ਦਰਬਾਰੀ ਅਤੇ ਧੁੰਮਾ, ਪਰ ਉੱਥੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੋ ਸਾਡੀ ਪਰੰਪਰਾ ਇਹ ਗੰਗੂ ਮਿਲਦਾ ਅੱਠ ਪੋ ਨੂੰ, ਇਹ ਆਪਣੇ ਪਿੰਡ ਲੈ ਆਉਂਦਾ। ਉਂਝ ਤਾਂ ਥਾਵਾਂ ਬੜੀਆਂ ਨੇ ਜੀ, ਉੱਧਰ ਜਾਓਗੇ ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਰੱਥ ਖਲੋਤਾ ਥਾਵਾਂ, ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਮਾਤਾ ਜੀ ਖਲੋਤਾਵਾਂ ਨੇ। ਇਹ ਬੇਈਮਾਨ ਸੀ। ਹਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਮਹਿਬੂਬ ਲਿਖਦਾ, ਇਸ ਬੰਦੇ ਦੇ ਤਿੰਨ ਕਾਰਨ ਹੋ ਸਕਦੇ ਆ ਇਹਨੇ ਕਿਉਂ ਪਕੜਾ। ਪਹਿਲਾ ਕਾਰਨ, ਹਕੂਮਤ ਦਾ ਡਰ ਕਮਜ਼ੋਰ ਸੀ। ਦੂਜਾ ਕਾਰਨ ਲਾਲਚੀ ਸੀ, ਇਨਾਮ ਇੱਥੋਂ ਵੀ ਪੈਸਾ ਲਿਆ, ਇਨਾਮ ਵੀ ਲੈਣਾ। ਤੀਸਰੀ ਗੱਲ ਮੈਨੂੰ ਉਹਦੀ ਬੜੀ ਚੰਗੀ ਲੱਗੀ, ਕਹਿੰਦਾ ਕੁਝ ਬੰਦੇ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਦੁਨੀਆਂ 'ਚ ਰੱਬ ਪੈਦਾ ਕਰਦਾ ਜਿਹੜੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੀ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਈਰਖਾ ਦੀ ਪਸਲੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਕਹਿੰਦਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਈਰਖਾ ਦੀ ਪਸਲੀ ਗੰਗੂ ਅੰਦਰ ਵੀ ਹੋਵੇ। ਇਹਨੇ ਜਾਨੀ ਖਾਂ 'ਤੇ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਭ ਪਤਾ ਵੀ ਉਹ ਖੁਰਜੀ ਚੁਕਾ ਰੌਲਾ ਪਾ ਦਿੱਤਾ। ਫਿਰ ਪਿੰਡ ਦਾ ਚੌਧਰੀ ਆਇਆ, ਮਾਤਾ ਜੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਤੂੰ ਰੌਲਾ ਨਾ ਪਾ, ਜਾਨੀ ਖਾਂ ਅਤੇ ਮਾਨੀ ਖਾਂ ਮੋਰਿੰਡੇ ਤੋਂ ਆਏ। ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ ਅੱਠ ਪੋ ਨੂੰ ਦੁਪਹਿਰ ਤੋਂ ਬਾਅਦ, ਵੈਸੇ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਰੱਥ ਹੈਗਾ ਅਜੇ, ਰੱਥ 'ਚ ਲੈ ਕੇ ਗਏ। ਅੱਠ ਪੋ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਰਾਤ ਹੈ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਅੱਠ ਪੋ ਦੀ ਰਾਤ ਬਤੀਤ ਕੀਤੀ ਗੰਗੂ ਦੇ ਘਰ, ਸੱਤ ਪੋ ਦੀ ਕੁੰਮੇ ਮਾਸ਼ਕੀ ਘਰ, ਨੌ ਪੋ ਇਹ ਮੋਰਿੰਡੇ ਪਹੁੰਚੇ। ਫਿਰ ਚੇਤੇ ਰੱਖ, ਮੈਂ ਦੁਬਾਰਾ ਫਿਰ ਰਿਪੀਟ ਕਰਨਾ, ਸੱਤ ਨੂੰ ਕੁੰਮਾ ਮਾਸ਼ਕੀ, ਅੱਠ ਨੂੰ ਗੰਗੂ ਘਰ, ਨੌ ਨੂੰ ਪਕੜਾ ਦਿੱਤਾ, ਹੱਥ ਕੜੀਆਂ ਲਾ ਕੇ ਲਾਲਾ ਨੂੰ ਮੋਰਿੰਡੇ ਕੋਤਵਾਲੀ ਲੈ ਗਏ। ਅੱਠ ਨੌ ਨੂੰ, ਨੌ ਦੀ ਰਾਤ ਉੱਥੇ ਬਤੀਤ ਕੀਤੀ। ਇੱਧਰੋਂ ਵਜ਼ੀਰ ਖਾਂ ਹਾਰ ਕੇ ਨਮੋਸ਼ੀ ਨਾਲ ਚਲਾ ਗਿਆ, ਉੱਧਰ ਦਸ ਪੋਹ ਨੂੰ ਦੁਪਹਿਰ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦੇ ਸਰਹੰਦ ਪਹੁੰਚਾ ਦਿੱਤੇ। ਦਸ ਪੋਹ ਦੀ ਰਾਤ, ਗਿਆਰਾਂ ਪੋਹ ਦੀ ਪੇਸ਼ੀ, ਬਾਰਾਂ ਪੋਹ ਦੀ ਪੇਸ਼ੀ ਅਤੇ ਤੇਰਾਂ ਪੋਹ ਦੀ ਆਖਰੀ ਪੇਸ਼ੀ। ਫਿਰ ਸੁਣਿਓ, ਦਸ ਪੋਹ ਦੀ ਰਾਤ ਠੰਡੇ ਬੁਰਜ 'ਚ, ਗਿਆਰਾਂ ਪੋਹ ਦੀ ਰਾਤ, ਬਾਰਾਂ ਪੋਹ ਦੀ ਰਾਤ, ਤਿੰਨ ਰਾਤਾਂ ਠੰਡੇ ਬੁਰਜ ਵਿੱਚ, ਅਤੇ ਗੁਰਮੁਖੋ ਤੇਰਾਂ ਪੋਹ ਨੂੰ ਅੱਜ ਦੇ ਟਾਈਮ ਮੁਤਾਬਕ ਤਕਰੀਬਨ 11 ਪੌਣੇ 11 ਤੋਂ ਲੈ ਲਓ 11:30 ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੱਕ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਿਆਂ ਨੂੰ ਸ਼ਹੀਦ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਸੁਣਿਓ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਕੋਈ ਜਲ ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ, ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਕੁੰਮੇ ਮਾਸ਼ਕੀ ਦੇ, ਇੱਕ ਗੰਗੂ ਨੇ ਰੋਟੀ ਖਵਾਈ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੋਰਿੰਡੇ ਇੱਥੇ। ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਸਰਹੰਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਾਂਗਰੀ ਸੀ, ਜਿਹੜੇ ਕੈਦੀਆਂ ਦੀ ਰੋਟੀ ਪਕਾਉਂਦੇ ਸਨ ਭਾਈ ਮੋਤੀ ਰਾਮ ਜੀ। ਇਹ ਗੱਲ ਹੋਰ ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਗਣੀ ਖਾਂ ਨਬੀ ਖਾਂ ਨੇ ਉੱਚ ਦਾ ਪੀਰ ਬਣਾਇਆ, ਉਹ ਕੋਟਲੇ ਨਿਹੰਗ ਖਾਂ, ਨਿਹੰਗ ਖਾਂ ਦੀ ਭੂਆ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਨੇ।
ते जेड़े भाई मोती राम मेहरा ने ये भाई हिम्मत सिंह दे रिश्तेदार ने पंजा प्यारियां चो झूर संस पहला ये भाई मोती राम छज्जू राम दा रिश्तेदार है जिदे सिर उत्ते गुरु हरकृष्ण साहब ने सड़ी राख के अर्थ कराए सन ये एवें नहीं सेवा कर रहे सारे ये परिवार जुड़े हुए ने एक दूजे दे नाल भाई मोती राम नूं पता लगता है इतिहास कहिंदा उहने पैसे दिते सच एवे वह घरों दुध लैके तुरिया पौड़ियां चढ़िया क्योंकि कपड़े कोई नहीं सन सिर्फ वह बस्तर सन थोड़े जे कोई कंबल थोड़ा सी हाँ रात नूं कहा जांदा साहिबजादियां नूं माता जी अपनी गोदी च मूँह लै लेंदे सन क्योंकि सीत बहुत वगदी सी पौड़ियां चढ़दियां आहट सुनी हाँ माता जी ने देखा कौन कौन कहिंदा जी मैं तुहाडा सेवक हाँ सेवक उन्हें कोल आके कहा मैं इत्थे नौकरी करना माँ जी कपड़े विच बुकल विच उन्हें फिर दुध कढ़िया कहिंदा मेरे तो बर्दाश्त नहीं हुंदा मैं दुध लैके आया तुसीं ते लाला नूं पियाओ उसे मोती राम दे परिवार नूं पीड़ दिता सी वेलने विच भाई मोती राम जी ने दुध छकाया अच्छा जी जिहड़ी कचहरी लगी चलो मैं तिन्ना कट्ठी गल कर देना आप सब नूं पता कचहरी लगी वड्डे दरवाजे बंद छोटे खुले पर साहिबजादे झुके नहीं जाके उच्ची फतेह गजाई उत्थे फिर सुचानंद उत्थे सी काजी उत्थे सन उत्थे शेर मुहम्मद खां भी बैठा है मलेरकोटलिया मैं तुहानूं कहा तीन भरा उहदे आए सन काजी अगे वध के पुछदा कौन हो तुसीं जे बंदा डरांदा है उस वक्त बाबा फतेह सिंह बोले गोबिंद सिंह के पूत हम माता गुजरी पाहे जोरावर सिंह फतेह सिंह नाम हमारे आहे उस वक्त वजीर खां यह शब्द कहिंदा शेर मुहम्मद मलेरकोटलिए नूं कि तुहाडे भरा गुरु गोबिंद सिंह ने मारे भतीजे आओ देखो असी पर उपकार करने आ गुरु गोबिंद सिंह दे पुत्र तुहानूं दित्ते बदला लै लो इन्ना फर्क हुंदा गुलाम ते आजाद कौमां विच वो बराबर दा है मलेरकोटलिया उन्हें कहा तुसी लै जाओ शेर मुहम्मद खां उठिया उन्हें कहा यह पाप है इस्लाम एदी इजाजत नहीं देंदा पैगंबर एदी इजाजत नहीं देंदा वो कहन लगा छड़ो जी तुहाडे भरावां दा बदला कहिंदा समा मिलिया मैं गुरु गोबिंद सिंह नाल जरूर लड़ांगा पर बाप दा बदला पुत्रां तों नहीं लईदा हुंदा हालां लड़िया जी बीबी अनूप कौर तुहानूं पता होना है भाई बंदा सिंह बहादुर ने फिर कबरां जिहड़ियां पट्टियां जदों सारे कल्पदे आ जी उहने कबरां पड़दियां कबरां नहीं पट्टियां बीबी अनूप कौर नूं पा लिया सी इहनें उह फिर खंजर मार के मर गई सी उहदा शरीर कढ के संस्कार कीता सी बाबा बंदा सिंह बहादुर उन्हें हा दा नारा मारिया वजीर खां ढल गया वजीर खां दा पिंड जी करनाल नेड़े कुंजपुरा शायद आपनूं पता है कुंजपुरा ये बंदा सिंह बहादुर ने पहला वह कुंजपुरा भी उड़ा दिता सी आउंदिया पहला जो सोनीपत टप्पे उहना पहला काम ही इहदे पिंड तों शुरू कीता सी वजीर खां थोड़ा जिहा झुक जिहा गया जो बंदे नूं फर्क पै ही जांदा बराबर दा कहे हुण देखो गुलाम उठिया सुचानंद पुरी इन्हें उठदिया सर कहा जी देखो नवाब साहब तुसी किन्नियां गल्लां च आ गए ये बच्चे ने कि इत्थे उन्हें सवाल किया जे छड दिता तो की करोगे आ फतवा लगा सी बाबा जोरावर सिंह कहिंदे किन्ने सानू छड्डना है जी कहिंदे छड दिता बाबा फतेह सिंह कहिंदे छड दिता एक वारी छड के देखो जंगल च जाएंगे सिख कट्ठे करांगे पिता जी नूं मिलांगे फिर कहन लगे फौज कट्ठी करके सूबा सरहंद दा खात्मा करांगे देखो मैं ना गुरु गोबिंद सिंह दे लाल ने जदों हाकम नूं इह कह देना इह करांगे उत्थे फिर उह कहिंदे ने सुचानंद कहिंदा नीके बारक तुम मत जानो नागों के पूत पछानो तुमरे हाथ आज आए करो अबे जोई मन भाए उत्थे फिर कहा जांदा है डॉक्टर गंडा सिंह ने दो तसियां दा जिक्र कीता एक तां मैं क्योंकि उदन मैं सुनाया मैं साडे सामने नीयां कलियां
डॉक्टर गंडा सिंह कहिंदा है कि बच्चियां नूं गुलेले मारे गए रुख नाल बन के, अब जिहड़ियां गुलेलां मारदे आ, फिर दोनों दे हत्थां विच, मैं कोई भी गल स्रोत तो बिना नहीं करांगा, दोनों दियां कोमल जिहड़ियां हत्थ सन, एक पंज चार जिहड़े विथां ने ना, इन्हां च पलीते रख के अग लाई गई, इह स्किन साड़ी गई, इस करके शायद ਇਹ ਮੰਨ ਜਾਣਗੇ। ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਕਹਿੰਦੇ ਤਿੰਨ ਦਿਨ ਤਸੀਹੇ ਦਿੱਤੇ, ਪਰ ਕਿਹੜੇ ਦਿੱਤੇ? ਕਚਹਿਰੀ ਚ ਗਏ ਤਸੀਹੇ ਦਿੱਤੇ। ਇੱਕ ਕਿਤਾਬ ਇੱਕ ਕਥਾ ਗੁਰੂ ਸੁਤਨ ਕੀ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਲਿਖਿਆ ਦੂਨਾ ਸਿੰਘ ਹੰਡੂਰੀਏ ਨੇ, ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਫਿਰ ਇੱਕ ਦਿਨ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਿਆਂ ਨੂੰ ਤੂਤ ਦੀਆਂ ਖਮਚੀਆਂ ਨਾਲ ਕੁੱਟਿਆ ਗਿਆ, ਦੋਨਾਂ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਿਆਂ ਦੇ ਪਿੰਡੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਐ ਲਾਲ ਲਾਲ ਨਿਸ਼ਾਨ ਪੈ ਗਏ। ਇਹ ਆਖਰੀ ਦਿਨ ਸੀ ਜੀ, 12 ਪੋਹ। ਜਦੋਂ ਇਹ ਮਾਤਾ ਜੀ ਕੋਲ ਗਏ, ਮਾਤਾ ਜੀ ਨੇ ਦੇਖਿਆ ਸਰੀਰ ਕੋਮਲ, ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਵੇਖੋ ਏ ਗੁਲਾਬ ਦੇ ਫੁੱਲ ਜਿਹੜੇ ਧੁੱਪ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸਹਿੰਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਫਿਰ ਦੇਖਿਆ ਘੁੱਟ ਕੇ ਸੀਨੇ ਨਾਲ ਲਾਇਆ। ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਿਆਂ ਕਿਹਾ ਮਾਂ ਅਸੀਂ ਡੋਲੇ ਨਹੀਂ, ਆਖਿਰ ਦਾਦੀ ਇਹ ਗੁਰਮੁਖੋ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨੀਆਂ ਸੌਖੀਆਂ। ਸਾਡੇ ਬੰਦੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿਉਂ ਇਸ ਦਿਨ ਬੈਰਾਗ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਛੋਟੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਆ ਬੀਬੀਆਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛ ਕੇ ਦੇਖੋ, ਨਿਆਣਾ ਸਕੂਲ ਗਿਆ ਹੋਵੇ ਇੱਕ ਘੰਟਾ ਨਾ ਆਵੇ ਤੇ ਬੂਆ ਨਹੀਂ ਛੱਡਦੀਆਂ। ਬਾਬਾ ਫਤਿਹ ਸਿੰਘ 2:45 ਦੱਸਦਾ ਸੀ, ਜਿੱਦਣ ਮਾਂ ਦੀ ਮੌਤ ਹੋ ਗਈ, ਮਾਤ ਗੁਜਰੀ, ਪੂਣੀ ਭਿਉਂ ਭਿਉਂ ਕੇ ਦੁੱਧ ਦੀ ਰਾਤ ਨੂੰ ਕੋਲ ਰੱਖਦੀ ਸੀ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਪਿਆਉਣ ਦੇ ਲਈ, ਬੜਾ ਪਿਆਰ ਸੀ ਦਾਦੀ ਨਾਲ। ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ 80 ਸਾਲ ਦੀ ਉਮਰ ਮਾਤ ਗੁਜਰੀ ਜੀ ਦੀ, ਤਕਰੀਬਨ ਘੁੱਟ ਕੇ ਸੀਨੇ ਨਾਲ ਲਾਇਆ, ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮਾਂ ਜੀ ਸਵੇਰੇ ਸਾਨੂੰ ਨੀਆਂ 'ਚ ਚਿਣ ਦੇਣਾ ਹੈ, ਫਤਵਾ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਕਾਜ਼ੀ ਨੇ ਅੱਜ। ਉਹ ਰਾਤ ਕਿਵੇਂ ਨਿਕਲੀ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਸੀ, ਕਿਹੜਾ ਇਹਨੂੰ ਬਿਆਨ ਕਰ ਸਕਦਾ ਜੀ? ਹਾਂ, ਮੈਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਯਤਨ ਕੀਤਾ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਸਾਹਿਬ, ਮੇਰਾ ਮਨ ਕੀਤਾ ਵੀ ਰਾਤ ਨੂੰ ਮੈਂ ਫਰਸ਼ 'ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਤਾਂ ਦੇਖਾਂ, ਮੈਂ ਝੂਠ ਨਹੀਂ ਬੋਲਦਾ, ਉੱਥੇ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਬੈਠਾ, ਮੇਰੇ ਅੱਜ ਤੋਂ 12-15 ਸਾਲ ਦੀ ਪਹਿਲਾਂ ਦੀ ਗੱਲ, ਮੇਰਾ ਪੂਰਾ ਥੱਲੇ ਵਾਲਾ ਧੜ ਸੁੰਨ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ। ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਕੀ ਬੀਤੀ ਹੋਵੇਗੀ, ਕਿਉਂ ਕਥਾ ਕਰਨੀ ਸੌਖੀ, ਬੜੀ ਠੰਡ ਸੀ, ਮੈਂ ਬਿਲਕੁਲ ਕੋਈ ਕੱਪੜਾ ਲਿਆ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਦੇਖਾਂ ਤਾਂ ਸਹੀ। ਤਿੰਨ ਰਾਤਾਂ ਨੇ ਸਵੇਰੇ ਉੱਠੇ ਆ, ਕੋਈ ਜਲ ਹੋਵੇਗਾ ਕੋਈ ਕੋਲ, ਮੂੰਹ ਧੋਤੇ, ਮੁੱਖ ਧੋਤੇ, ਕੇਸ ਵਾਹੇ, ਦਸਤਾਰਾਂ ਸਜਾਈਆਂ, ਚੂੜੀਦਾਰ ਪਜਾਮੀਆਂ ਪਾਈਆਂ, ਉੱਧਰ ਨੀਲੀਆਂ ਝਿੱਗੀਆਂ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ, ਨੀਲੇ ਚੋਲੇ ਪਾਏ, ਨਿੱਕੀਆਂ ਨਿੱਕੀਆਂ ਸੋਹਣੀਆਂ ਕਢਾਈ ਵਾਲੇ ਜੋੜੇ ਪਾਏ। ਜਦੋਂ ਤਿਆਰ ਕੀਤਾ, ਅੱਲਾ ਯਾਰ ਖਾਂ ਜੋਗੀ ਲਿਖਦਾ, ਮਾਤਾ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜਾਣੇ ਸੇ ਪਹਿਲੇ ਆਓ, ਗਲੇ ਸੇ ਲਗਾ ਧੋ ਲੂੰ, ਜਾਣੇ ਸੇ ਪਹਿਲੇ ਆਓ ਗਲੇ ਸੇ ਲਗਾ ਧੋ ਲੂੰ, ਕੇਸ਼ੋ ਕੋ ਕੰਘੀ ਕਰੂੰ ਜ਼ਰਾ ਮੂੰਹ ਦੁਲਹਾ ਧੋ ਲੂੰ, ਪਿਆਰੇ ਸੇ ਸਰੋਂ ਪੇ ਨੰਨੀ ਸੀ ਕਲਗੀ ਸਜਾ ਧੋ ਲੂੰ, ਬੇਟਾ ਮਰਨੇ ਸੇ ਪਹਿਲੇ ਤੁਮਕੋ ਦੁਲਹਾ ਬਣਾ ਦੋ ਲੂੰ। ਦਸਤਾਰਾਂ ਸਜਾ ਦਿੱਤੀਆਂ। ਇਸ ਮ੍ਰਿਤ ਮੰਡਲ ਵਿੱਚ ਪੋਤਿਆਂ ਦੀ ਅਤੇ ਦਾਦੀ ਦੀ ਆਖਰੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਹੈ। ਇੰਨੀ ਦੇਰ ਨੂੰ ਛਪਾਈ ਚੜ੍ਹਦੇ ਆ, ਮਾਤਾ ਜੀ ਦੇਖਦੇ ਆ, ਠੀਕ ਹੈ ਉਹ ਫਿਲਮ ਬਣਾਈ ਸੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨੇ ਦਿਖਾਇਆ ਮਾਤਾ ਜੀ ਭਰਾ ਮੂੰਹ ਕਰ ਲਿਆ, ਨਹੀਂ ਪਿਆਰੇ ਉਹ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦੇ ਤੇ ਨੀਆਂ 'ਚ ਖਲੋਤੀ ਥਾਂ ਜੇ ਮਾਂ ਬੁਰਜ ਵਿੱਚ ਖਲੋਤੀ ਹੋਈ ਸੀ ਤਾਂ ਕਿੰਨੀ ਤਾਕਤ ਦੇ ਰਹੀ ਸੀ ਦਾਦੀ ਮਾਂ, ਮਾਤਾ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹੈ ਕੋਈ, ਮਾਤ ਗੁਜਰੀ ਜੀ ਵਰਗਾ ਕਿੰਨੇ ਹੋ ਜਾਣਾ ਜੀ। ਮੈਂ ਉਦਣ ਕਿਹਾ ਇਸ ਭਾਰਤ ਦੇ ਤੇ ਸੰਧੂਰ ਵਾਲੀਆਂ ਬੀਬੀਆਂ ਨੂੰ, ਤਿਲਕ ਜੰਜੂ ਵਾਲੀਆਂ ਨੂੰ ਮਾਂ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਦੀ ਖਾਕ ਮੱਥੇ ਤੇ ਲਾਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਏ, ਜੇ ਸਿਰ ਦਾ ਸਾਈ ਨਾ ਦਿੰਦੀ ਤੇ ਅੱਜ ਸੰਧੂਰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੋਣਾ। ਮਾਤਾ ਜੀ ਕੋਲ ਆਏ, ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਸੀ ਲੈਣ ਆ ਗਿਆ। ਮਾਤਾ ਜੀ ਨੇ ਦੋਨਾਂ ਨੇ ਮੱਥਾ ਟੇਕਿਆ ਜੀ ਚਰਨਾਂ 'ਚ, ਥੱਲੇ ਬੈਠ ਕੇ ਮਾਂ ਜੀ ਨੇ ਦੋਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਖੱਬੇ ਸੱਜੇ ਲਿਆ, ਪੌੜੀਆਂ ਤੋਂ ਉਤਰਦੇ ਆ, ਤੁਰੇ ਜਾ ਰਹੇ ਆ। ਉਸ ਵਕਤ ਮਾਤਾ ਜੀ ਦੇਖਦੇ ਆ, ਭੀੜ ਬੜੀ ਇਕੱਠੀ ਹੈ, ਅੱਖਾਂ ਤੋਂ ਉਜਲ ਹੋ ਗਏ। ਇਤਿਹਾਸ ਕਹਿੰਦਾ ਫਿਰ ਉਹ ਗੱਲਾਂ, ਇਸਲਾਮ ਜਾਂ ਦੋ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਿਆਂ ਨੂੰ ਨੀਆਂ 'ਚ ਖੜਿਆ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਨੀਆਂ ਚਿਣ ਲੱਗ ਪਏ। ਬਾਬਾ ਫਤਿਹ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਛੇਤੀ ਢੱਕਿਆ ਗਿਆ, ਬਾਬਾ ਜ਼ੋਰਾਵਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦਾ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਨੀਆਂ ਚਿਣ ਰਿਹਾ। ਜਦੋਂ ਨੀਆਂ ਸ਼ਿਖਰ 'ਤੇ ਗਈਆਂ, ਨੀਂਹ ਪਾਟ ਗਈ, ਨੀਆਂ ਪਾਟ ਗਈਆਂ ਸਨ।
उस तो बाद की होया जो साडे पुराने स्रोत गुरमुखी दे गुरु गोबिंद सिंह जी ने भी कहा चाह शुद्ध के चू बचगा कुछ तै चार के बाकी बेमा दस्त पेची दा मार की होया मेरे पुत्र को के मारे को के दा मतलब फिर उस वक्त की किता जी शासल बेग ते वासल बेग समाने वाले जलाल दोना ने बाबा जोरावर सिंह नूं गोडियां थले लिया ते फिर बाबा जी दे गले दे उत्ते चलाया खंजर उत्थे खंडा लिखे इहदा मतलब तेर शस्त्र चलाया बाबा जोरावर सिंह जी तकरीबन एक मिनट डेढ़ मिनट शहीद हो गए बाबा फतेह सिंह जी नूं जिबा कीता इत्थों उहदे बारे इतिहास कहिंदा 12.5 मिनट उन्हां दे चरण खिलदे रहे खून निकलदा रहा 12.5 मिनट बाद उन्हां दा तन शांत होया इतिहास लिखे जोरावर सिंह जी के प्राण खंडे के साथ बेग छुट गए फतेह सिंह जी आद घड़ी चरण मारते बे आद घड़ी मींज 12.5 मिनट घड़ी 25 मिनट की होंगी है 12.5 मिनट चरण मार उन्होंने खिलते रहे गुरमुखो दोनों साहबजादे शहीद हो गए हूँ इतने कोई माता गुजरी शाल की गल कहता कोई ब्रह्म रुद्रपुर के याद रखियो मात गुजी कमजोर नहीं उन्हें शहादत का जाम पीता जिस तरीके नाल भी किया गया तिना दे शरीर बाहर पे आ कोई संस्कार करने वाला नहीं गुरमुखो एक कला मैं मोशन करने लई नहीं मैं कहना गुरु गोबिंद सिंह जी तुहाडा देन कित्थे देंगे असी तेरे नाल मैं दया तशबीह के नू हर गल पे जाप दी ओपरीए ढाके तेग नहीं पिता दी पसलीए हाथ विच ढाल नहीं पुत्र दी खोपरी महाराज सच्चे पातशाह उन्हां दे लाल उन्हां दे माता जी फिर दीवान टोडर मलाउंदा है ओ पैसे दिंदा है ते ए फतेहगढ़ च सरहंद च नहीं सी थां ए नाल इक पिंड है अत्ते वाली ए चौधरी अत्ते दा पिंड है जिथे ज्योति स्वरूप सी फिर चौधरी अत्ता उहदे तो जमीन खरीदी जांदी है सोने दियां मोहरां ला ला के इधरों फिर जिन्ना संस्कार किया भाई मोती राम मेहरे ने इनान कराया किवें संस्कार होया मोती राम मेहरा जी की घरवाली आई टोडरमल का परिवार आया उधरों पटियाले वाले कहा जाता है रामा ते तलोका रियासत इन्हां दे वड्डे ये पहुंचे साहबजादियां दा ज्योति स्वरूप लिया के संस्कार किया गया ये 14 पोह नूं हुंदा है 13 पोह नूं साहबजादे शहीद हुंदे आ एक है साड़ी खून नल पिजी हुई दास्तान जिहड़ी 6 पोह तो लैके ते 14 पोह तक चलती है जिन्हों आप जे याद करन बैठे हो मेरी बेनती है अपने बच्चों नूं जरूर ये दस्यो पर ये तरीका मैं तो हर वेले कहना भी ये तरीका नोट कर लो इन्हां दिनां च सिर्फ गुरु गोबिंद सिंह दा शुकराना करिए जिन्हां अमृत दी दात नहीं लई बेनती अमृतधारी होवो अज मैं एक बार बच्चा मिलिया बाबा जी मैं नशा छड़ना चाहना 3 दिन हो गए मैं कि बेटे की करना कहते चिट्टा पीना नहीं मेरी बेनती बच्चो बच सकते हो गुरु ग्रंथ साहब की कार विच आ जाओ यदि संगत विच आ जाओ दरबार साहब जाओ सेवा करो भांड्या की सेवा करो क्योंकि नशा साड़ी तबाही करता पिया है ये एडा भैड़ा है मन नूं लग जाए गुरमुखो मन ही तां एक्शन करदा है ते जे मन मुड़ के गुरु वल लग जाएगा ते नशा कोई भी असर नहीं कर सकता सतगुरु कृपा करे मैं इत्थों दे प्रबंध दा बहुत धन्नवादी हाँ मैं टाइम काफ़ी ज़्यादा ला दिता है जी क्योंकि सबजैक्ट बहुत वड्डा है पर आने वाले दिनों च आप जी बेनती जिहदे कोई समा होया उत्थे जरूर आयो 2 मिनट सिर्फ नाम जप लीए जी उदू बाद मैं भी जाना है ते मैं तुहाडे तों खिमा मंग लैना सारी संगत तों मेरे बहुत कुछ ठीक नहीं बोलिया होना तुसी बख्श दिया जे जे तुहानू गुरु गोबिंद सिंह दे पुत्रां दे खून ने अंदरों तुहा पघलाया है ते अखां चों पानी निकलिया ना जिहड़े नशा करने कल तो छड्ड दिओ कि साहिबजादिआं दे खून दा वास्ता असी अमृत छकांगे असी नितनेम करांगे
असी गुरसिखी प्यार करांगे ते पूरी मानवता दा भला मंगांगे। ये मेरी बेनती, आओ जी थोड़ा जिहा ना है। हाँ मैं बेनती करती 16 तरीक नूं, वैसे तो लाइव चलना है 16 तरीक नूं जी चमकौर साहब संगरांद वाले दिन, 17 नूं माछीवाड़ा साहब, 18 नूं फतेहगढ़ साहब ते 19 नूं ज्योति स्वरूप। ये आप जी कृपा करो, आओ पहला दास बोलेगा जी, फिर खालसा जी तुसी बोलियो, तीजे हिस्से विच बीबियां, ते बस इउं महसूस करो असी साहबजादियां दे तन कोल खलोते हैं। जिवें आपां सारे सुरत करके गए सां, करो कृपा जी। सतनाम वाहे गुरु, सतनाम वाहे गुरु, सारे सिंह बोलो, बीबियां सतनाम वाहे गुरु, सतनाम वाहे गुरु, सारे सिंह बोलो प्लीज उच्ची आवाज च, बीबियां भैणा सतनाम वाहे गुरु, सतनाम वाहे गुरु, सतनाम वाहे गुरु, सतनाम वाहे गुरु, सारे बीबी उच्ची आवाज बोलो, वाह वाह सतनाम वाहे गुरु, सतनाम वाहे गुरु, सतनाम वाहे गुरु, सतनाम वाहे गुरु, सतगुरु गुरु ग्रंथ साहिब कृपा करे सानू भजन बंदगी सिमरन दी दात बख्शे। आप समूह संगत दा बहुत बहुत धन्यवाद। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। असीं
Thank you.
नाम त्या